ଆପଣ ମାନେ ଜାଣି ଖୁସି ହେବେ, ସେ ଓଡ଼ିଶା ରାଜ୍ୟ ମୁକ୍ତ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର କୁଳ ସଚିବ ଭାବରେ, ପ୍ରଥମ କୁଳ ସଚିବ ଭାବରେ ଗୁରୁ ଦାୟିତ୍ୱ ନିର୍ବାହ କରିସାରିଛନ୍ତି। ଓଡ଼ିଆ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କୁ ଆରମ୍ଭ କରିବାରେ ତାଙ୍କର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଯୋଗଦାନ ଓ ବହୁ ମୂଲ୍ୟବାନ ପରାମର୍ଶ ଥିଲା। କୁଳପତି ଓ କୁଳ ସଚିବଙ୍କର ସହଯୋଗରେ ଆଜି ଓଡ଼ିଆ ସ୍ନାତକୋତ୍ତର ଓଡ଼ିଆ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ ଏପରି ସଫଳତାକୁ ପହଞ୍ଚି ପାରିଛି। ସମ୍ପ୍ରତି ସେ ସରକାରୀ ମହିଳା ମହାବିଦ୍ୟାଳୟ ସମ୍ବଲପୁରର ହିନ୍ଦୀ ବିଭାଗର ମୁଖ୍ୟ ପ୍ରଫେସର ଭାବରେ ଅଧ୍ୟାପନାରତ। ସେ ମୋର ଅତି ଘନିଷ୍ଠ ସାନ ଭାଇ ଅନୁଜ, ଆମ ଭିତରେ ଭାଇର ଘନିଷ୍ଠତା ରହିଛି, ତାଙ୍କୁ ମୁଁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା ହେଲା, ମୁଁ କାଲି ତାଙ୍କୁ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଏ ଆଲୋଚନା ରଖିବା ପାଇଁ ଅନୁରୋଧ କରିଥିଲି। ବଡ଼ ଭାଇଙ୍କୁ ସମ୍ମାନ ଦେଇ, ବଡ଼ ଭାଇଙ୍କୁ ସମ୍ମାନ ଦେଇ ସେ ଅନୁରୋଧ ରକ୍ଷା କରିଥିଲେ। ପ୍ରକୃତରେ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ସାବତ ଓ ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ସମ୍ପର୍କରେ ଆମ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀମାନେ ଯେଉଁ ପୁସ୍ତକଟି ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ତାକୁ ରଚନା କରିଛନ୍ତି ଡକ୍ଟର ଜୟନ୍ତକର ଶର୍ମା। କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଟିକେ ପିଲାମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଜ୍ଞାନର ବିବିଧତା ଏବଂ ଜ୍ଞାନ ଆହରଣ ବହୁ ପ୍ରସ୍ତୀୟତାକୁ ଆଖି ଆଗରେ ରଖି ନିଶଂଚକରେ ମୁଁ କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି ଯେ ଏ କ୍ଲାସ୍ଟି ଡକ୍ଟର ବସନ୍ତ କୁମାର ପଣ୍ଡାଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲି। ଜୟନ୍ତ ଜାଣିନାହାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଡକ୍ଟର ବସନ୍ତ କୁମାର ପଣ୍ଡା ଗୋଟେ ନିହାତି ଅତି ବିଶେଷ କାମରେ ବ୍ୟସ୍ତ ଥିବାରୁ ସେ ବିନମ୍ରତାର ସହିତ ମନା କରିଥିଲେ ଯେ କ୍ଷୀର ମୁଁ ଟିକେ କ୍ଲାସ୍ ନେଇପାରିବି ନାହିଁ। ତାପରେ ମୁଁ ଜୟନ୍ତ ବାବୁଙ୍କୁ କହିଲି, ଜୟନ୍ତ ବାବୁଙ୍କର ସମୟ କମ୍ ଥିଲା, ସେ ଟିକେ ଦ୍ୱିଧା ଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ମୁଁ ସେ ଦ୍ୱିଧାକୁ ଘୁଞ୍ଚେଇ ଦେଇ ତାଙ୍କ ମନରେ ଯୋଉ ଟିକେ ଦ୍ୱିଧା ଥିଲା ସେ ଦ୍ୱିଧାକୁ ଘୁଞ୍ଚେଇ ଦେଇ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିଥିଲି। ସେ ଟିକିଏ ବି ପ୍ରତିବାଦ କରିନଥିଲେ, କାହିଁକି ନା ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଶା ରାଜ୍ୟ ମୁକ୍ତ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ପ୍ରତିଷ୍ଠାତା କୁଳ ସଚିବ, ତେଣୁ ଆଜି ବି ସିଏ ତାହାର ଜଣେ ଶୁଭକାଂକ୍ଷୀ। ସବୁଠୁ ପ୍ରଥମ ଶୁଭକାଂକ୍ଷୀ ହେଉଛନ୍ତି ଓଡ଼ିଶା ରାଜ୍ୟ ମୁକ୍ତ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ଡକ୍ଟର ଜୟନ୍ତକର ଶର୍ମା। ତେଣୁ ସେ ବା କେମିତି ମନା କରିଥାନ୍ତେ, ମୋର ଏ ଛୋଟିଆ ଅନୁରୋଧଟିଏ। ତେଣୁ ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ସାନ ଭାଇ, ତେଣୁ ମୁଁ କୃତଜ୍ଞତା ଜଣେଇବି ନାହିଁ, ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣେଇବି, ମୋର ସ୍ନେହ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଜଣେଇବି, ମୋର ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣେଇବି ଯେ ଭଗବାନଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ କରନ୍ତୁ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଜଣେଇଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି ଯେ ତୁଳନାତ୍ମକ ସାହିତ୍ୟରେ ଯେଉଁ କେତେ ଜଣ ବହୁ କମ୍ ବିଶେଷଜ୍ଞ ଅଛନ୍ତି, ତା ଭିତରେ ଅନ୍ୟତମ ହେଉଛନ୍ତି ଡକ୍ଟର ଜୟନ୍ତ କର ଶର୍ମା। ସେ ହିନ୍ଦୀ ବିଭାଗରେ ବା ହିନ୍ଦୀ ଭାଷା ସାହିତ୍ୟରେ ବୃତ୍ତିଗତ ଅଧ୍ୟାପନା କରନ୍ତି, ଶାନ୍ତିନିକେତନ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟରୁ ସିଏ ଉତ୍ତୀର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟକୁ ଓ ହିନ୍ଦୀ ସାହିତ୍ୟକୁ ସେ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିଛନ୍ତି। ଏବଂ ଆପଣମାନେ ଯେଉଁ ଗୋଦାନ ଏବଂ ଛମାଣ ଆଠ ଗୁଣ୍ଠ ସମ୍ପର୍କରେ ଯେଉଁ ପୁସ୍ତକଟି ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ତାହାକୁ ମଧ୍ୟ ସେ ରଚନା କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ତାହା ହେଉଛି ତାଙ୍କର PhD ଗବେଷଣାର ବିଷୟବସ୍ତୁ। ତେଣୁ ତୁଳନାତ୍ମକ ସାହିତ୍ୟକୁ PhDର ଗବେଷଣା ବସ୍ତୁ ଭାବରେ ବିଷୟ ଭାବରେ ଗ୍ରହଣ କରି ଯିଏ ସଫଳତାର ସହିତ ତୁଳନାତ୍ମକ ଅଧ୍ୟୟନ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅବ୍ୟାହତ ରଖିଛନ୍ତି, ଗୋଟିଏ ଭାରତୀୟ ସାହିତ୍ୟ ହିନ୍ଦୀ ସାହିତ୍ୟ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ପ୍ରାନ୍ତୀୟ ସାହିତ୍ୟ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟ, ଏବଂ ସେ ସମ୍ପର୍କରେ ସେ ଅନେକ ପ୍ରବନ୍ଧ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ଜାତୀୟ ସ୍ତରରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ରହିଛି। ମୁଁ ତାଙ୍କୁ ଆଉ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ଆଜି ଆମେ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ସାବତ ଏବଂ ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ଶୁଣିବା। ତେବେ ଆଜି ଯେହେତୁ ମୁଁ ଏଇଠି ପିଲାମାନଙ୍କୁ କହିଦଉଛି ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କର
तुलनात्मक अध्ययन संपर्क रे आमे किछि पाठ बा टेक्स्ट रो तुलना करूछे आउ किछि साहित्य व्यक्तित्व रो तुलना करूछे तेणु आज ड्यूटी साहित्यिक व्यक्तित्व रो तुलना करिबा जणे ओडिया साहित्यर प्रसिद्ध कवि आउ जणे हिंदी साहित्यर प्रसिद्ध कवि से दि जणकर काव्य जगत को से दि जणकर व्यक्ति सत्ता को तुलना करी आमको सुनिबे प्रोफेसर डॉक्टर जयंत कर शर्मा किंतु मु टिके आज अलग नोट रे आरंभ करिया पे चाहूची सबुदिने भिन्न भिन्न आज भी टिके भिन्न हब मु प्रथमे कुंतला कुमारी सावंत कर दुईटी क्षुद्र पंक्ति एवं तापरे महादेवी वर्मा गोटे हिंदी कवितार किसी अंश आवृत्ति करुची तापरे जयंत कर शर्मा से आरंभ करिवे तांकर वक्तव्य कुंतला कुमारी सावंत अनेक कविता रही से कविता गुड़िक भितर गोटे घनिष्ठ प्रत्येक कविता सहित प्रत्येक कवितार गोटे घनिष्ठ संपर्क रही खाली दीटी पद छोट छोट पद दिटी मोर विद्यार्थी मान को शुणी एटा अंजलि कविता संकलन रु पढ़ुची का पाई आपण मैंने समस्ते सेफाड़ी प्रति को आलोचना करती किपरी अनेक कविता अच्छी से अनेक कविता भितर से गोटे रस गोटे भाव एटा हूँ अंजलि कविता संकलन रु कविता जो पढ़ुचे का महादेवी वर्मा ठीक सेमती गोटे कविता चयन कर हृदय मंदिर सजाड़ी फूल डाला कापाई किपाई लोतक स्रोतरे रची अच्छी प्रेम माला कापाई किपाई हृदय मंदिर सजाड़ी फूल डाला कापाई किपाई लोतक सूत्र रे रची अच्छी प्रेम माला हृदय बेदी मोर सजाई जतने पसाई परा देवता रतने नीति मोर अभिलाष तार देखा पाई बसीचि अनाई सुदीर्घ बरस मास तार देखा पाई बसीचि अनाई सुदीर्घ बरस मास ये होची सेई कवितार गोटे पद जेते कहिले भी आमको निश्चित भाव से फाड़ी कविता टिके पढ़िया इच्छा हुए टिके मु पढ़ी दौची सेफाड़ी तोहपुरी तोहपरी क्षुद्रमयी तोहपरी क्षणिक असे बासे रसे मात्र फुटु अच्छी घड़िक माटी रे मिसिबु तुही माटी रे मिसिबि मुही तथापि मो आत्मा फुल न जीवरे मौड़ी केणु आशा बही दिन काटे कंगसी ओड़ी शेष गति नुहे मोर मृत्यु केऊ कालरे शेष गति नुहे मोर मृत्यु केऊ कोळरे मरिबाकु फुटी नाही भवतरु डाळरे अच्छी रम्य उपवन जई फुटी चिरदिन अनंत अमृत प्रेम सुधामय सुभासे मोहि मो प्राण प्रिय देवता उल्लासे मोहि मो प्राण प्रिय देवता उल्लासे ये थिला सेफाड़ी प्रतिर एबे महादेवी वर्मा कविता को जीवा से कहते कौन तुम्हे हृदय में तुम्हें मो हृदय किए से जिज्ञासा सेफाड़ी फुलरे बा कुंतला कुमारी कही दौंती देवतांक कथा देवतांक ना धरी नांती ठीक एटी सही परी महादेवी वर्मा कहउचंती कोन तुम मेरे हृदय में तुम्हें किए मो हृदय रे कोन तुम मेरे हृदय में कोन मेरी कसके में नीत मधुरता भरता अलखित कोन मेरी कसक में नीत मधुरता भरता अलखती कौन कैसे लोचने में घुमड़ घिर झरता अपरिचित स्वर्ण स्वप्न की चेतरा स्वर्ण स्वप्न का चेतरा नदी की सुने निलय में कौन तुम मेरे हृदय में अनुसरण निश्वास भरे कर रहे किसका निरंतर
चुमने पद चिन्ह किसके लौटते हैं या श्वास फिर लौटते हैं या श्वास फिर कौन बंदी करे मुझे आप बंद गया अपनी विजय में बंद गया अपनी विजय में कौन तुम मेरे हृदय में एक करुणा अभाव में चिर एक करुणा अभाव में चिरतृप्ति का संसार संचित एक करुणा अभाव में चिरतृप्ति का संसार संचित एक लघु क्षण दे रहा निर्वाण की वरदान सत सत एक लघु क्षण दे रहा निर्वाण के वरदान सत सत पा लिया मैंने किसे इस वेदना की मधुर क्रम में कौन तुम मेरे हृदय में गुंजता उर में न आने दूर की संगीत सा क्या आज खो निज के मुझे खोया मिला विपरीत सा क्या क्या नहा आई विरह की निसी मिलन मधु दिन के उदय में कौन तुम मेरे हृदय में तिमिर पारवार में आलोक प्रतिमा है अकंपित तिमिर पारवार में आलोक प्रतिमा है अकंपित आज ज्वाला से बरसता क्यों मधुर धनसार सुरभित सुन रही हूँ एक ही झंकार जीवन में प्रलय में कौन तुम मेरे हृदय में मुख सुख दुख कर रहे मेरा नया श्रृंगार सा क्या झूम गर्वित स्वर्ग देता नत धरा क्या प्यार सा क्या आज पुलकित सृष्टि क्या करने चले अभिसार लय में कौन तुम मेरे हृदय में यही परी चमत्कार कविता लिखी दी जन कवि अनुज जयंत को अनुरोध करी आज से संपर्क करे अति चमत्कार भाव आम विद्यार्थी मान को कहे प्रोफेसर डॉक्टर जयंत कर शर्मा महोदय धन्यवाद क्षीरोद भाई मोर शिक्षार्थी बंधु मान को जो ऑनलाइन काउंसलिंग सेशन को मु स्वागत जनावि सर्वप्रथमे मु आपण मानको धन्यवाद देवी जे आपण माने ओडिया स्नातकोत्तर श्रेणी रे जो दाखिला नेचंती एडमिशन नेचंती सेति पई आपण मानको बहुत बहुत अभिनंदन एवं आज ये जो सेशन पई मते अनुरोध करा जाय छी सेति पई ए विभाग रो संयोजक क्षीरोद भाई को बहुत बहुत धन्यवाद देवा पई चाहिबे बंधुगण तुलनात्मक साहित्य उपर जितेबेले आमे आलोचना करिया पई जाउछंती सेतेबेले देखिबा को पड़िबो जे तुलना कहा विषय रे हुए बंधुगण आपण माने जानिछंती भारत गोटे बहु भाषा एवं बहु संस्कृति थिबा देश तेणु सामाजिक कारण राजनैतिक कारण सांस्कृतिक कारण आर्थिक कारण विभिन्न भेदभाव थाई मध्य कौटिना के गोटे आत्मिक बा भावगत एकता आमर लेखक मान भितरे कवि मान भितरे रही ओडिया एवं हिंदी गोटे भाषा परिवार रो जन्म खाली ता नुह द्रविड़ भाषा परिवार सहित अनेक समानता रही विशेष करी ओडिया एवं हिंदी को देखा गले या भितरे बहुत समानता रही भाषागत दूरता अल्प बहुत थाई मध्य अनेक समानता देखा मिले आमे आज जो दुई जन विशिष्ट कवयित्री विषय आलोचना करने जाऊंट
से हेले हिंदी रा प्रसिद्ध कवयित्री महादेवी वर्मा एवं उड़िया भाषा रा सुप्रसिद्ध कवि बा कवयित्री कुंतला कुमारी सावर। ए दुई जनों को आमे एथि पई नै छु कारण तांकर अनेक गुड़ी समानता रही। ए विषय आलोचना करिबा पूर्वरु मु आपनको टिके संकेत दे दिए आमे ए अध्याय रा शेष पर्याय रे जानिबा को पाइबा कि ए दुई कवयित्री मानक मध्यरे तांकर जो व्यक्तित्व बा जीवनगत साम्य रही से विषय आमे जानिपरिबा तांकर जो कृति गुड़िक रही तार विभिन्न प्रकार विषय जानिपरिबा दुई जनकर सामाजिक सांस्कृतिक आर्थिक राजनैतिक धार्मिक विभिन्न परिस्थिति तांको उपरे तांकर व्यक्तित्व उपरे केमिति प्रभाव पड़ुछि से विषय आमे जानिपरिबा दुई जनकर एवं तांकर जो लेखा मान रही कविता बा गद्य कृति रही भितर दुई जनक भितर जो साम्य एवं वैषम्य रही से विषय आमे जानिपरिबा एवं सर्वशेष एक दुई जनक मध्यरे जो भावगत एकता बा आत्मिक एकता रही तार एक तुलनात्मक अध्ययन प्रस्तुत करिबा एही सेशन रो मुख्य उद्देश्य। प्रथमे आमे तांकर जीवन एवं व्यक्तित्व को यदि आलोचना करिबा आमे देखिबा जे दुई जनक जीवन रे बा व्यक्तित्व रे केमिति समानता देखिबा को मिलिछि ता आमे जानिबा को पाइबा कुंतला कुमारी सावत एवं महादेवी वर्मा को भितरे अपूर्व सामंजस्य रहिछि समानक कृतिमानक भितरे रहिछि अनेक आत्मिक एवं भावगत साम्य उभय लेखिका पद्य रचना करिछन्ति एवं गद्य भी रचना करिछन्ति तबे कवि भावरे दुहे गद्यकार अपेक्षा कवि हिसाब से विशेष प्रसिद्धि अर्जन कर कुंतला कुमारी उड़ीसार उत्कल भारती नाम रे प्रसिद्ध करथवा बेले हिंदी साहित्य रे दुखवाद रहस्यवाद एवं छांदवादी काव्य परंपरा रे महादेवी वर्मा को आधुनिक मीरा भाव रे परिगणित कराइछ जण को उत्कल भारती भाव रे जण को आधुनिक मीरा भाव रे परिगणित कराइछ एवं एथुरु जणा पुरु जे दुई जण निज निज भाषा रे साहित्य रे बा काव्यिक जगत रे केते महान प्रतिभा एथुरु जणा पुरु जाउछ। यदि हमें जन्म दृष्टि रे देखला मु काहे के जन्म को नौची तार अनेक गुड़िया कारण रही कारण जन्म और जो व्यक्तित्व साहित्य उपर बहुत प्रभाव पकेची एवं यह शेष जानपर जे केते जो व्यक्तित्व एवं जन्मगत समानता भितर रही जन्म दृष्टि देखु महादेवी वर्मा जन्म उत्तर प्रदेश फरुखाबाद 1907 मसीह गोटे हिंदी भाषी अंचल जन्म सेहीपरी कुंतला कुमारी सावत ओडिया हेले मध्य ओडिशा रे तांकर जन्म न होई तत्कालीन मध्य प्रदेश रे जगदलपुर बस्तर जिला रे जगदलपुर रे तांकर जन्म कारण तांकर बापा सेठी चाकरी करथले 1901 मसीह रे तांकर जन्म जहाकि गोटे हिंदी भाषी अंचल यानी कि गोटे दृष्टि रे देखिया को गले दुई जनकर जन्म गोटे हिंदी भाषी अंचल रे हेछ। कुंतला कुमारी सावंत जन्म किछि वर्ष परे तांकर बापा बर्मा चली जाइथिले एवं बर्मा रे ना ओडिया थिला ना हिंदी थिला इंग्राजी रे से पढ़िले तांकर माता पिता ठारु घरे से ओडिया शिखिले एवं तांकर बाल्यकाल एवं किशोरावस्था गोटे हिंदी भाषी एवं अण ओडिया परिवेश रे परिचालित होता यह दृष्टि जन्म दृष्टि समानता रही पारिवारिक दृष्टि देखा गले कुंतला कुमारी पिता थे डाक्टर माता अल्प शिक्षिता गृहिणी थे पूर्वज हिंदू थे
ସେମାନେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଧର୍ମ ଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ 1944 ମସିହାରେ। ଦୁଇ ଭାଇ ଭଉଣୀ, ଗୋଟିଏ ଭାଇର କମ୍ ସମୟରେ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଯାଇଥିଲା। ବଡ଼ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଭାଇ ଭଉଣୀଙ୍କର ଦାୟିତ୍ୱ ନେବାକୁ ତାଙ୍କୁ ପଡ଼େ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କୁ। ସେହିପରି ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କର ପିତା ମଧ୍ୟ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷିତ ଥିଲେ, ଉଚ୍ଚ ବଂଶରେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ, ଶିକ୍ଷା ବିଭାଗ ସହିତ ଜଡ଼ିତ ଥିଲେ। ତାଙ୍କ ମା ଜଗଦଲପୁରର ଝିଅ, ଗୃହିଣୀ, ଦୁଇ ଭାଇ ଗୋଟିଏ ଭଉଣୀ ଏବଂ ଭାଇ ଭଉଣୀଙ୍କର ଯତ୍ନ ନେବାର ଦାୟିତ୍ୱ ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କ ଉପରେ ବି ମଧ୍ୟ ନ୍ୟସ୍ତ ଥିଲା। ତେଣୁ ଏ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ, ପାରିବାରିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଏବଂ ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କର ଅନେକ ସାମ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। ଶିକ୍ଷା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ଆର୍ଯ୍ୟ ସମାଜ ସଂସ୍କାରୀ, ଆର୍ଯ୍ୟ ସମାଜୀ ତାଙ୍କର ପରିବାର ଥିଲା। ସଂସ୍କାର ଦୃଷ୍ଟିରୁ ସେମାନେ ଆର୍ଯ୍ୟ ସମାଜୀ, କିନ୍ତୁ ସେ ମିଶନ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ହିନ୍ଦୁ ହୋଇ ମଧ୍ୟ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ସ୍କୁଲରେ ପାଠ ପଢ଼ିଥିଲେ। କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ମଧ୍ୟ ବର୍ମାରୁ ଓଡ଼ିଶାରେ ଖୋର୍ଦ୍ଧାକୁ ଆସି ରେଭେନ୍ସା କଲେଜିଏଟ୍ ସ୍କୁଲରେ ଅଷ୍ଟମ ଶ୍ରେଣୀ ପାସ୍ କଲେ ଏବଂ ଅର୍ଥାଭାବରୁ ସେ କଟକ ମେଡ଼ିକାଲ କଲେଜରେ ମେଡ଼ିକାଲ ସ୍କୁଲରେ ନାମ ଲେଖାଇଲେ। ଉଭୟ ପାଠପଢ଼ାରେ ଧର୍ମକୁ ମହତ୍ଵ ଦେଇନାହାନ୍ତି ଦୁଇ ଜଣ, ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ଏବଂ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ। ରକ୍ଷଣଶୀଳ ପରିବାରରେ ରହୁଥିଲେ ମଧ୍ୟ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଧର୍ମ ବା ଖ୍ରୀଷ୍ଟୀୟ ସ୍କୁଲରେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ମଧ୍ୟ ପଢ଼ୁଥିଲେ। ତେଣୁ ଧର୍ମଗତ ଭେଦଭାବ ତାଙ୍କର ନଥିଲା ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର। ବାପାଙ୍କ ଜିଦ ଯୋଗୁ ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ନବମ ଶ୍ରେଣୀରେ ବିବାହ କରିବାକୁ ବାଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲେ। ଶ୍ୱଶୁର ଘର ତାଙ୍କୁ ପଢ଼ାଇବା ପାଇଁ ଚାହୁଁନଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କର ଜିଦ ଯୋଗୁଁ ସିଏ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ରାଜି ହେଲେ। କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ମଧ୍ୟ 14-15 ବର୍ଷ ବେଳକୁ ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଆସିଲେ ଏବଂ ରେଭେନ୍ସା ସ୍କୁଲରେ ନାମ ଲେଖାଇଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ପାଠପଢ଼ା ଚାଲିଲା। ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷା ଦୃଷ୍ଟିରୁ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ବର୍ମାରେ କୌଣସି ଓଡ଼ିଆ ପରିବାର ନଥିବାରୁ ସେ ନିଜର ଚାକରମାନଙ୍କ ପାଖରୁ ହିନ୍ଦୀ ଶିଖିଥିଲେ। ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଆସି ବା ପରେ ତାଙ୍କୁ ହିନ୍ଦୀ ଶିଖିବାର ସେତେ ପରିବେଶ ନଥିଲା। ଭାଷା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କର ପରିବେଶ ମଧ୍ୟ ହିନ୍ଦୀ ଭାଷୀରେ ଥିଲା, ତଥାପି ଦୁହେଁ ନିଜ ନିଜ ଭାଷାରେ ପ୍ରସିଦ୍ଧି ଅର୍ଜନ କରିଛନ୍ତି। ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ଓଡ଼ିଆରେ ଏବଂ ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ହିନ୍ଦୀରେ ଏବଂ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଓଡ଼ିଆରେ ହାସଲ କରିଛନ୍ତି। ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ହିନ୍ଦୀରେ ବି ମଧ୍ୟ ଅନେକ ରଚନା କରିଛନ୍ତି, ମୁଁ ସେ ବିଷୟରେ ପରେ ଆଲୋଚନା କରିବି। ତାଙ୍କର ବାଲ୍ୟ ଜୀବନ, ଦୁହିଁଙ୍କର ବାଲ୍ୟ ଜୀବନ ପ୍ରାୟ ସମାନ ଥିଲା। ଦୁହେଁ ନିର୍ଭୀକ ଥିଲେ, ପ୍ରାଣୀମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ବା ଜୀବମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ତାଙ୍କର ଯୋଉ ଦୟା ଉଦାରତାର ପରିଚୟ ସେ ପିଲାଟି ଦିନରୁ ଦେଇ ଆସିଛନ୍ତି, ଜୀବେ ଦୟା। ମହାଦେବୀ ନିଜ ଗୋଟିଏ ଉଦାହରଣ ଦେବି, ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ନିଜ ଚାକର ତା ସ୍ତ୍ରୀକୁ ପିଟିବା ଯୋଗୁଁ ବହୁତ ତାଙ୍କ ଉପରେ ରାଗିଥିଲେ, ଏବଂ ଠିକ୍ ସେହିପରି କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ମଧ୍ୟ ଜଣେ ମରାଠୀ ଯୁବକ ତା ସ୍ତ୍ରୀକୁ ଅତ୍ୟନ୍ତ ମାଡ଼ ମାରିଥିବାରୁ ଅତ୍ୟନ୍ତ କ୍ରୋଧ ପ୍ରକଟ କରିଥିଲେ। ଏଇ ଦୁଇଟି ଜିନିଷ କେମିତି ଘଟିଯାଇଛି ଆକସ୍ମିକ ଭାବରେ ଏବଂ ଏଇ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଅନେକ ସମାନତା ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। ଯୋଉଟା ତାଙ୍କ ଜୀବନରେ ବହୁତ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିଛି ସେଇଟି ହେଲା ବୈବାହିକ ଜୀବନ, ଏବଂ ଦୁହିଁଙ୍କର ଜୀବନକୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ, ବୈବାହିକ ଜୀବନକୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ସାମ୍ୟ ପରିଲକ୍ଷିତ ହୁଏ। ମହାଦେବୀଙ୍କର ବୈବାହିକ ଜୀବନ ପ୍ରତି ବିତୃଷ୍ଣା ଭାବ ଥିଲା, ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ବା ପ୍ରିନ୍ସିପଲକୁ ମହତ୍ଵ ଦେଇଥିବା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ବିବାହ ଜନିତ ଜ୍ୱାଳାରୁ ମୁକୁଳିବା ପାଇଁ ସେ ଚାହୁଁଥିଲେ, ଯାହାକି ତାଙ୍କର କବିତାରେ ସେ ବହୁତ ରୂପାନ୍ତରିତ କରିଛନ୍ତି ଏସବୁକୁ। ଠିକ ସେହିପରି କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ଜୀବନରେ ବିବାହ ପ୍ରତି ଏତେ ଆକର୍ଷଣ ନଥିଲା, ତଥାପି ତାଙ୍କ ଜୀବନରେ କୈଳାସ ରାଓ ଆସିଥିଲେ, ଯାହାଙ୍କୁ ପାଇବା ପାଇଁ ସୈଦ୍ଧାନ୍ତିକ ଭାବରେ ଏବଂ ପରିସ୍ଥିତି ଅନୁସାରେ ଅନୁଯାୟୀ ସମ୍ଭବ ହେଇପାରିନଥିଲା, ଯାହାଦ୍ୱାରା ସେ ବିରହ ବେଦନା ରୂପୀ ଅଗ୍ନିରେ ଜଳିବାକୁ ବାଧ୍ୟ ହୋଇଥିଲେ। ଏହିପରି ଦୁହିଁଙ୍କ ଜୀବନରେ ଯୋଉ ଭୌତିକ ଜୀବନ, ତାଙ୍କର ଯୋଉ ଭୌତିକ ଜୀବନରେ ଯୋଉ ବିରହ ଜନିତ ପ୍ରେମ
ଯୋଉଟା କି ତାଙ୍କର ବୈୟକ୍ତିକ ବା ପର୍ସନାଲ ଟ୍ରାଜେଡି ଥିଲା ତାକୁ ସେ ଈଶ୍ୱର ପ୍ରେମ ବା ବିଭୁ ପ୍ରେମରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରେଇ ପାରିଛନ୍ତି, ଯାହାକି ତାଙ୍କର କବିତା ଗୁଡ଼ିକରେ ସାହିତ୍ୟରେ ପ୍ରଚୁର ମାତ୍ରାରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। ଏଇ ଯୋଉ ନିଜର ବିରହକୁ ସେ କେମିତି ବିଭୁ ପ୍ରେମରେ, ବିରହଜନିତ ପ୍ରେମକୁ ସେ କେମିତି ବିଭୁ ପ୍ରେମରେ ବା ଈଶ୍ୱର ପ୍ରେମରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଘଟାଇ ପାରିଛନ୍ତି। ବିବାହକୁ ଠୋକର ମାରି ମହାଦେବୀ ପଶ୍ଚାତ୍ତାପ କେବେ କରିନାହାନ୍ତି, ତା ନହେଲେ ତ ସେ ପ୍ରତୀକ୍ଷା କରିଥିବା ସେ ପିଲାଟିକୁ ବିବାହ କରିପାରିଥାନ୍ତେ। କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ମଧ୍ୟ କୈଳାସ ସହିତ ବିବାହ ନ କରି ପଶ୍ଚାତ୍ତାପ କରିନାହାନ୍ତି। ଏମିତି ନିଜର ସେ କେବେ ବି ପଛକୁ ଚାହିଁ ନାହାନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ବିବାହ କରିପାରିଲି ନାହିଁ ଏବଂ ନିଜ ଜୀବନରେ କେମିତି ଗୋଟିଏ ଭୌତିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ କେମିତି ସୁଖ ପ୍ରାପ୍ତ କରିପାରିଲି ନାହିଁ, ବିରହଜନିତ ଜୀବନ ବିତେଇବାକୁ ପଡ଼ିଲା, କେବେ ବି ସେ ପଛକୁ ଚାହିଁକିରି ଦେଖିନାହାନ୍ତି ଏବଂ ନିର୍ଦ୍ୱନ୍ଦ ନିର୍ବିକାର ପଥିକ ଭାବରେ ଜୀବନ ପଥରେ ସେ ଅଗ୍ରସର କରିଚାଲିଛନ୍ତି। ଏବଂ ଛାତ୍ର ଜୀବନରେ ମଧ୍ୟ ଉଭୟ କୃତିତ୍ୱର ସହିତ ଉତ୍ତୀର୍ଣ୍ଣ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ନିଜର ପ୍ରତିଭା ବଳରେ କବିତା ରଚନା ଏବଂ ଭାଷଣ ଏବଂ ସମ୍ଭାଷଣ ମାଧ୍ୟମରେ ଉଭୟ ଦୁଇ ଜଣ ଯାକ ମହାଦେବୀଙ୍କର ଭାଷଣ ଏବଂ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କର ସମ୍ଭାଷଣ ବହୁତ ପ୍ରସିଦ୍ଧ, ବହୁତ ଉଭୟ ସାହିତ୍ୟରେ ବହୁତ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଅର୍ଜନ କରିଛି। ଏବଂ ରାଜନୈତିକ ଜୀବନ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଦୁହିଁଙ୍କର ଜୀବନ ପ୍ରାୟ ସମାନ ଥିଲା। ସ୍ୱାଧୀନତା ଆନ୍ଦୋଳନର ସମୟ, ଦୁହେଁ କ୍ରାନ୍ତିକାରୀ ମାନଙ୍କର ଜୀବନ ରକ୍ଷା ପାଇଁ ଅସାଧାରଣ ସାହସିକତାର ପରିଚୟ ଦେଇଛନ୍ତି। କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଭଗବତୀ ଚରଣରୁ ଦୁର୍ଗାବତୀଙ୍କ ଭଳି ବିପ୍ଳବୀଙ୍କୁ ନିଜ ଘରେ ଲୁଚାଇ ରଖିଥିଲେ। ଦୁହେଁ ସ୍ୱାଧୀନତା ପାଇଁ ଅହିଂସା ଆନ୍ଦୋଳନ ସହିତ କ୍ରାନ୍ତିକାରୀ ବଳିଦାନକୁ ମଧ୍ୟ ଆବଶ୍ୟକ ମନେ କରିଥିଲେ। ଦୁହେଁ ଗାନ୍ଧୀଜୀଙ୍କ ଆନ୍ଦୋଳନରୁ ବିଚାରଧାରାକୁ ସମର୍ଥନ କରି ଆଜୀବନ ଶ୍ୱେତ ବସ୍ତ୍ର ବା ଧଳା ବସ୍ତ୍ର ସେ ଧାରଣ କରିଛନ୍ତି, ଉଭୟ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଏବଂ ମହାଦେବ ବର୍ମା। ଏବଂ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ରୂପରେ ନହେଲେ ମଧ୍ୟ ପରୋକ୍ଷ ଭାବରେ ସ୍ୱାଧୀନତା ଆନ୍ଦୋଳନ ସେ ସମର୍ଥକ ଥିଲେ, କିନ୍ତୁ ଜେଲ୍ ଭୋଗି ନଥିଲେ। ଦୁହେଁ ନିଜର ଅଞ୍ଚଳ ଏବଂ ଭାଷାର ଲେଖକମାନଙ୍କ ସହିତ ସମ୍ପର୍କରେ ଆସିଥିଲେ, ଯେମିତିକି ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ଗଙ୍ଗା ପ୍ରସାଦ ପାଣ୍ଡେଙ୍କ ସହିତ ଏବଂ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଚକ୍ରଧର ମହାପାତ୍ରଙ୍କ ସହିତ ସମ୍ପର୍କରେ ଆସିଥିଲେ। ଦୁହେଁ ନିଜ କର୍ତ୍ତବ୍ୟ କର୍ମରେ ବ୍ରତୀ ଥିଲେ, ମହାଦେବୀ ଅଧ୍ୟାପନାରେ ଏବଂ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଚିକିତ୍ସା ବୃତ୍ତିରେ କୁଶଳତାର ସହିତ ସେମାନେ ସମ୍ପାଦନ କରିଛନ୍ତି ନିଜର କର୍ତ୍ତବ୍ୟକୁ। ସାହିତ୍ୟକୁ ନୂତନ ଚେତନା ଦେବାରେ ଦୁହେଁ ଦୃଢ଼ ସଂକଳ୍ପ, ତା ସହିତ ଅଜ୍ଞାତ କବି ଓ ଲେଖକମାନଙ୍କୁ ଗୋଟିଏ ମଞ୍ଚକୁ ଆଣିବାର ଉଭୟ ପ୍ରୟାସ କରିଛନ୍ତି। ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ପ୍ରୟାଗରେ ଗୋଟିଏ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ସ୍ଥାପନା କରିଥିଲେ ଏବଂ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ମଧ୍ୟ ଠିକ୍ ସେହିପରି ଦିଲ୍ଲୀରେ ଭାରତୀ ତପୋବନର ସ୍ଥାପନା କରିଥିଲେ। ଅବଶ୍ୟ ଦୁହିଁଙ୍କର ଏ ସ୍ୱପ୍ନ ସାକାର ହେଇପାରି ନଥିଲା। ଦୁହିଁଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱକୁ ଯଦି ଆମେ ତୁଳନା କରିବା ବହୁତ ସାମ୍ୟ ଦେଖାଯାଏ। ଦୁହେଁ ମୃଦୁଭାଷୀ ଥିଲେ, ଶାନ୍ତ ଉଦାର ସରଳ ଏବଂ ସର୍ବଦା ପ୍ରସନ୍ନଚିତ ରହୁଥିଲେ। ଏହି ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଦୁହିଁଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ ସମାନ। ଶିଶୁମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ଉଭୟଙ୍କର ଅସୀମ ସ୍ନେହ ଥିଲା। ମହାଦେବୀଙ୍କର ଚିନ୍ତାଧାରା ଥିଲା ଯେ ମା ହେବା ପାଇଁ କୌଣସି ବିବାହର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ, କାରଣ ନାରୀ ମନରେ ଏହା ଏକ ପ୍ରାକୃତିକ ସ୍ୱଭାବ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ସ୍ନେହ କରିବା। ତେଣୁ ଅବିବାହିତ ଭାବରେ ମହାଦେବୀ ଅନାଥ ଶିଶୁ ଓ ପଶୁମାନଙ୍କ ପ୍ରତି ମାତୃବତ୍ ସ୍ନେହ ଆଚରଣ କରିଛନ୍ତି। କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କର ମନରେ ମଧ୍ୟ ମାତୃତ୍ୱର ଉଭୟ ପକ୍ଷ ବିବାହ ପୂର୍ବରୁ ଚକ୍ରଧରଙ୍କୁ ନିଜର ପୁତ୍ର ଭାବରେ ଗ୍ରହଣ କରିବା ଅଥବା ମା ହେବା ପାଇଁ ସେ କୈଳାସଙ୍କ ପ୍ରେମକୁ ଠୋକର ମାରି ଅଯୋଗ୍ୟ କେପି ବ୍ରହ୍ମଚାରୀଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ସେ ବିବାହ କରିଥିଲେ। ଦୁହିଁଙ୍କ ନିକଟରେ ଆତ୍ମନିର୍ଭରଶୀଳତା, ନିଷ୍ଠା, ଶ୍ରମ, ଉଦାରତା, ଦାନଶୀଳତା, ଆଶାବାଦିତା, ଭାବପ୍ରବଣତା, ପ୍ରକୃତି ପ୍ରେମ, ସଙ୍ଗୀତ ପ୍ରେମ, ଦେଶ ପ୍ରେମ, ଏ ସମସ୍ତ ଗୁଣ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କ ନିକଟରେ ବିଦ୍ୟମାନ ଥିଲା।
दुहे सामाजिक जीवन रे समाज रे निम्न वर्ग सहित संपर्क को संपर्क रे आसीतले एवं सहित पय से महान उभय महादेवंकर जन्म उच्च वर्ग रे होई मध्य वास्तविक जीवन रे से निम्न वर्ग अर्थात चक्कर फेरीवाला प्रभुते लोकमानक संपर्क रे आसीतले एवं तांकर संस्मरण जो रहिछि अतीत के चलचित्र जो संस्मरण रहिछि रेखाचित्र रहिछि से रेखाचित्र गुड़ी करे बहुत मार्मिक भाव रे एई चक्कर एवं फेरीवाला मानक सहित तांकर जो संपर्क अत्यंत मार्मिक भाव रे वर्णन करछन्ति। अतीत के चलचित्र महादेव वर्माकर बहुत गुड़ी बहुत बड़ कृति संस्मरण हिसाब से रेखाचित्र हिसाब से यार सब पात्र निम्न वर्गर कुंतला कुमारी जन्म गोटे मध्यम वर्गीय परिवार रे किंतु किछि वर्ष परे आर्थिक समा आर्थिक समस्या रे से अतिवाहित करथिले एवं से गोटे ओडिया कांदणा गोटे पुस्तक लिखिंट ओडिया कांदणा एथरे गरीब लोक प्रति ओडिशा रो तत्कालीन जो दयनीय स्थिति गरीब मानकर जो स्थिति तांका प्रति जो अपार करुणा और सहानुभूति भरी रही ओडिया कांदणा माध्यम रे वर्णन करछन्ति। भारतीय संस्कृति प्रति दुहिंक मनरे ममत्व रही महादेव वर्मा केवल नारी नुहति से संस्कृति जने प्रतिमूर्ति कुंतला कुमारी पूर्वज हिंदू थिले एवं परवर्ती समय से ख्रीष्ट धर्म को ग्रहण करथिले से चाहिथिले जीशु को ऊपर ही मध्य कविता लिखि परिथांते किंतु से लिखि नांती से बुझिथिले जे तांकु कवि हेबार प्रेरणा केवल हिंदू धर्म ही दैछि तेणु हिंदू धर्म महनीयता को बा हिंदू धर्म जो आमर रही विभिन्न प्रवृत्ति ताकू नहीं से ग्रंथ रचना करिसेंती कविता रचना करिसेंती। दुहिंकर व्यक्तित्व रे सकारात्मक विद्रोह स्वर शुणा को मिले महादेव वर्मा प्रथम विद्रोह करथिले तांका मन रे आसला अपरिग्रह भावना सुख भितरे थाई मध्य दुख को हृदय स्पंदन रे से मिसाई देथिले सेइतपई तांकर सबुठारु तांका कवितार बड़ गुण है दुखवाद दुख को से अपनाई नहीं दुख ही जीवन सब बड़ बंधु तेणु दुख को से अपनाई नहीं तेणु कवितार जो मार्मिक प्रसंग हूँ दुखवाद एणु दुहे समान भाव रे समान भाव और विचारधारा बा चिंतन दुई जन मध्य रही दुहे के मध्य केवे भी साक्षात हो नहीं दूरता भितर थी लेखन कला रे दूरी थाई मध्य दुजन के मध्य अनेक निकट निकटता अनेक अनेक निकट पाखापाखी से रही मन हुए। महादेव वर्मा कुंतला कुमारी जेतेबेले साहित्य जगत को आसी जाते सेतेबेले हिंदी साहित्य रे छायावाद प्रारंभिक युग उषा काल हुए तो कही पारिबि नै गारंटी देकर किंतु हुए तो छायावाद किसी प्रभाव कुंतला कुमारी पड़ी थी पारे ता विशेष अध्ययन कले जना पड़ महादेव वर्मा बहुमुखी प्रतिभार व्यक्तित्व अधिकारी थिले से एकाधार जने सचेतन महिला देशभक्त समाजसेवी एवं प्रगतिशील नारी 1887 मसीह मृत्युवरण करथिले इलाहाबाद रे। कुंतला कुमारी मध्य भारती तपोवन माध्यम रे हिंदी साहित्यर प्रसिद्ध कवि एवं लेखक मानक सहित परिचित होइतिले भारती तपोवन माध्यम रे से मध्य रे मैथिली शरण गुप्त यशपाल जैन सचिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञे जैनेन्द्र का संस्पर्श से आसीतिले हिंदी प्रचारिणी सभा तांकु भारत कविनेत्री रा उपाधि रे भूषित करितला 1931 मसीह शेष थर पर ओडिशा आसीथिले 1928 मसीह बहु जो आशा रखी गोटे पुत्र संतान को जन्म दे से
ये धाम को त्याग करते ये तांकर जन्म एवं व्यक्तित्व समानता दुजन के मध्य आम देखिले केमिति जहाँकि मनीष लेखक बा कवि प्रथम जन मनीष मनीष हिसाब रे परिस्थिति एवं तार जो व्यक्तित्व निजर कृतित्व उपरे प्रभाव पकाई था से दृष्टि देखा गले उभय महादेवी वर्मा एवं कुंतला कुमारी सावंत जो व्यक्तित्व रही रचना उपरे बहुत प्रभाव पकाई परिस्थिति दृष्टि देखा गले उभय मध्य प्रत्यक्ष एवं परोक्ष प्रभाव देखा मिले कारण मानव जहाँ शुणे जहाँ पढ़े जहाँ चिंता करे ता अनुभूति माध्यम रे से भावना को चिंतन रे रूपायित करता है एवं तदनुसारे तार कार्यशैली निर्धारित होता है एवं यही दृष्टि देखा गले प्रत्यक्ष एवं परोक्ष दृष्टि उभय महादेव वर्मा एवं कुतला कुमारी उपरे तत्कालीन बा समकालीन जो परिस्थिति रही तार प्रभाव देखा मिले जो समय महादेवी वर्मा लेखनी चालना प्रारंभ कले हिंदी साहित्य रे छायावाद युगर आविर्भाव हो सारीला महादेवी वर्मा लेखनी चालना करवा बेलकू मुदे टे बोधे मोर सूचित करार उचित था कारण महादेवी वर्मा हूँ हिंदी साहित्य रे छायावाद जड़े कवयित्री छायावाद जो चारिज खुंटी जहाँ कहते खम्भ जयशंकर प्रसाद सुमित्रानंदन पंत महादेवी वर्मा एवं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला चारिज को मुख्य रूप से मुख्य पुरुदा भाव ग्रहण करा जाए से महादेवी वर्मा हूँ अन्यतम कारण एकमात्र कवयित्री हूँ महादेवी वर्मा छायावाद तेणु महादेवी वर्मा आसला बेलू लेखनी चालना कला बेलू छायावाद प्रतिष्ठित हो सारी छायावाद रोत बड़ बड़ तीन जन कवि जयशंकर प्रसाद सुमित्रानंदन पंत और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला प्रतिष्ठित हो सारी छायावाद रनेक प्रवृत्ति एवं विशेष विशेषता बा प्रवृत्तिगत विशेषता से प्रतिष्ठित हो सारी यार प्रभाव मध्य महादेवी उपरे पड़ा अनुकूल प्रभाव पड़ा से सब कुछ ग्रहण करिवारे कौन से असुविधा ना छड़ा महादेवी वर्मा विशेषता है या बाद भी दुई चारोटी नुआ प्रवृत्ति से जोड़ी देखते छायावाद रे जोटा कि अन्य मान निकट देखा मिले ना जोटा कि है वैदिक आध्यात्मवाद एवं संत साहित्य रे जो कबीर थे कबीर रहस्यवाद यही दुईटी भावधारा को दुईटी आध्यात्मवाद को वैदिक आध्यात्मवाद एवं कबीर रहस्यवाद को से नूतन रूप से स्वच्छंदतावादी शैली रे छायावाद रे शामिल कर तेणु यही दृष्टि देखा गले महादेवी वर्मा ये गोटे विशेष अवदान छायावाद प्रति परोक्ष भाव देखा गले से बहुत जयशंकर प्रसाद द्वारा प्रभावित होती कारण महादेव वर्मा लेखा बेलू जयशंकर प्रसाद आंशु लेखि सारी आंशु कविता गोटे लंबा कविता दीर्घ कविता एवं ये आंशु कवितार भाव एवं शैली उभय महादेवी वर्मा प्रारंभिक रचन देखा मिले महादेवी मनरे देश प्रेम भरी रही भी से खोला खोली भाव शासक विरुद्ध कविता रचना करना कारण से सरकार विरुद्ध लेखा को पसंद करना से दिगपति ध्यान जा ना कारण मुख्य उद्देश्य था कविता रचना जो भारतीय आध्यात्मवादी चेतना जो था लिखा एवं से भारतीय आध्यात्मवादी हिंदी काव्य माध्यम रे जो मधुर भाव व्यक्त हब ताद्वारा भारतवासी तत्कालीन महात्मा गांधी अहिंसा आंदोलन उपरे विश्वास जागृत हब से से सब प्रति ध्यान देना एवं सेतबेले कौन सी सामयिक घटना उपरे शीघ्र प्रतिक्रिया रखा को कई उचित मन करू नथिले
ନହେଲେ ତାଙ୍କ କବିତା ଛାୟାବାଦୀ ନ ହେଇକରି ପ୍ରଗତିବାଦ ହେଇଯାଇଥାନ୍ତା ବା ସେ ଦ୍ୱିବେଦୀ ଯୁଗରେ ସେ ରହିଯାଇଥାନ୍ତେ ଦ୍ୱିବେଦୀ ଯୁଗର କବିତା ଭଳିଆ ମହାଦେବଙ୍କର ବେଦନାନୁଭୂତି କାରଣ ତାଙ୍କର ଯାହାକି ଆମେ ଆଲୋଚନା କଲେ ଯେ ବେଦନାନୁଭୂତି ବା ଦୁଃଖ ବେଦନା ପୀଡ଼ା ଏଇଟା ହଉଛି ତାଙ୍କର କବିତାର ମୂଳ ଅନୁଭୂତି ସେ ତାକୁ ଅଭିବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି ନିଜ କବିତା ମାଧ୍ୟମରେ ସେ ତତ୍କାଳୀନ କବି ବା ନିଜ ଯୁଗର କବି ପ୍ରସାଦ ଜୟଶଙ୍କର ପ୍ରସାଦ ସୁମିତ୍ରାନନ୍ଦନ ପନ୍ତ ନିରାଲା ଏବଂ ମୀରାବାଈ ଭକ୍ତି କାଳରେ ଯୋଉ ମୀରାବାଈ କାରଣ ତାଙ୍କୁ ଆଧୁନିକ ମୀରା କୁହାଯାଏ ତେଣୁ ମୀରାବାଈଙ୍କର ପ୍ରଭାବ ତାଙ୍କ ଉପରେ ବହୁତ ରହିଛି ପ୍ରସାଦ ପନ୍ତ ନିରାଲା ଏବଂ ମୀରାବାଈଙ୍କର ଯୋଉ ବେଦନାନୁଭୂତି ସହିତ ସେ ପରିଚିତ ଥିଲେ ସେଥିରୁ ତାକୁ ତାର ପ୍ରଭାବ ତାଙ୍କ ଉପରେ ପଡିଥିଲେ ମଧ୍ୟ ସେ ସେଇଭଳି ରଚନା କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁନଥିଲେ କିନ୍ତୁ ଗୋଟିଏ ସେକେଣ୍ଡ ଜୟନ୍ତ ମୁଁ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଏ ପାଞ୍ଚଟି ନାଁ ଲେଖି ରଖନ୍ତୁ ଯୋଉ ମାନେ ମହାଦେବୀ ବର୍ମା କାହା କାହା ଦ୍ଵାରା ପ୍ରଭାବିତ ହେଇଥିଲେ ଏବଂ ଛାୟାବାଦର ସ୍ୱରୂପ କଣ ଏ କଥା ଟିକେ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ମାନେ ଲେଖି ରଖନ୍ତୁ ଆଉ ଥରେ ଭାଇ ସେ ସାନ ଭାଇ ସେ ଚାରୋଟି ନାଁ ଟିକେ କହିଦିଅନ୍ତୁ ଆମ ପିଲାମାନେ ଲେଖି ରଖିବେ ହଁ ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ଛାୟାବାଦର ଜଣେ ପ୍ରମୁଖ କବୟିତ୍ରୀ ଥିଲେ ଏକମାତ୍ର ନାରୀ କବି ଛାୟାବାଦ ଛାୟାବାଦର ସମୟ ହଉଛି 1918 ବା 20ରୁ 1936 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କାରଣ 36 ପରେ 35 ବେଳକୁ ଫ୍ରାନ୍ସରେ ପ୍ରଗତିଶୀଳ ଲେଖକ ସଂଘର ସ୍ଥାପନା ହେଇସାରିଥିଲା କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ସାବତ କବିତା ଲେଖୁଛନ୍ତି ମନେ ରଖନ୍ତୁ 1920 ରୁ 1936 ଠିକ ସେଇ ସମୟରେ ହିଁ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ କବିତା ଲେଖୁଛନ୍ତି ତେଣୁ ଗୋଟେ ପଟେ ରୋମାଣ୍ଟିକ ଭାବନାରେ ସବୁଜ ଯୋଗୁ ଓଡିଆ ସାହିତ୍ୟରେ କିନ୍ତୁ ସେ ଗୋଷ୍ଠୀ ଭିତରେ ନାହାନ୍ତି ସବୁଜ ଯୁଗର ଗୋଷ୍ଠୀ ଭିତରେ ନାହାନ୍ତି ସବୁଜ ଯୁଗର ସମସାମୟିକ ମୁଁ ମୋର ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ମାନଙ୍କୁ ଏଗୁଡାକ ନୋଟ୍ କରିବା ପାଇଁ କହୁଛି ଏବଂ ସେପଟେ ସେଇ ସମୟରେ ହିନ୍ଦୀ ସାହିତ୍ୟରେ ଛାୟାବାଦୀ ଯୋଗ ଛାୟାବାଦୀ ଯୋଗ ବାସ ଧନ୍ୟବାଦ ତେଣୁ ଏଥିରୁ ଏଇ ଯୋଉ ଚିରାଚରିତ ପ୍ରଥାରୁ ସେ ଟିକେ ଅଲଗା ରାସ୍ତା ତାଙ୍କୁ ମିଳିଗଲା ରାସ୍ତା ମିଳିଗଲା କିନ୍ତୁ ଟିକେ ଅଲଗା ସେ ଯାହା କୁହନ୍ତି ଥୋଡ଼ା ହଟକେ ତେଣୁ ସେ ଟିକେ ଅଲଗା ରାସ୍ତାରେ ଯାଇକରି ସେ ଲେଖିବା ଲେଖନୀ ଚାଳନା ଆରମ୍ଭ କଲେ ଅବିବାହିତ ରହି ମଧ୍ୟ ତଜ୍ଜନିତ ଯୋଉ ଅନ୍ତର୍ନିହିତ ବେଦନାକୁ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ରୂପରେ ପ୍ରସ୍ଫୁଟିତ ସେ କରିପାରିଥିଲେ ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କର ରହସ୍ୟବାଦ ଉପରେ କବୀର ମୀରାବାଈଙ୍କର ପ୍ରଭାବ ମଧ୍ୟ ଦୃଷ୍ଟିଗୋଚର ହେଇଛି ବହୁ ବହୁଳ ଭାବରେ ମହାଦେବୀଙ୍କ କେତେକ କବିତାରେ ପ୍ରଗତିବାଦୀ ଚିନ୍ତନ ମଧ୍ୟ ଚିନ୍ତାଧାରା ମଧ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ କାରଣ ଏହାର କାରଣ ହେଲା ସେତେବେଳେ ସାହିତ୍ୟିକ ଯୋଉ ତତ୍କାଳୀନ ବା ସମକାଳୀନ ସାହିତ୍ୟିକ ପ୍ରଭାବ ରହିଥିଲା ବୋଧେ ତା କାରଣ ହେଇପାରେ ମହାଦେବୀ ବର୍ମାଙ୍କ ଉପରେ ଇଂରାଜୀ ସାହିତ୍ୟ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ସାହିତ୍ୟିକ ପରିସ୍ଥିତି ସମକାଳୀନ ଦେଶର ରାଜନୈତିକ ପରିସ୍ଥିତି ପାରିବାରିକ ପରିସ୍ଥିତି ସାମାଜିକ ପରିସ୍ଥିତି ଦେଶର ମହାନ ସାଂସ୍କୃତିକ ଆନ୍ଦୋଳନ ବୈଦିକ ଦାର୍ଶନିକ ସାହିତ୍ୟ ଦେଶର ଧାର୍ମିକ ପରିସ୍ଥିତି ଏବଂ ରବୀନ୍ଦ୍ର ସାହିତ୍ୟ ଦ୍ୱାରା ମହାଦେବୀ ଅନେକାଂଶରେ ପ୍ରଭାବିତ ଠିକ ସେହିପରି କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କର ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଭାବରେ କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଅନେକ ଭାବରେ ପ୍ରଭାବିତ ହେଇଛନ୍ତି କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କ ଉପରେ ସମକାଳୀନ ସାହିତ୍ୟର ପରିସ୍ଥିତି ସହିତ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ସାହିତ୍ୟର ପ୍ରଭାବ ମଧ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ ଯାହାକି ଭାଇ କହିଲେ ବିଶେଷ କରି ଭକ୍ତ କବି ମଧୁସୂଦନ ରାଓଙ୍କର କାବ୍ୟଶୈଳୀ ତାଙ୍କୁ ବିଶେଷ ଭାବରେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଛି ରାଓଙ୍କ ଭଳି ଭାଷା ଶୁଦ୍ଧତା ତାଙ୍କର ନଥିଲା କାରଣ ସଂସ୍କୃତ ସେ ପଢିନଥିଲେ ପ୍ରଭାବରେ ବହି ବା ସମକାଳୀନ ପରିସ୍ଥିତିରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାରେ ସେ ଲେଖିଛନ୍ତି ଶହୀଦ ଭଗତ ସିଂଙ୍କର ଆତ୍ମବଳିଦାନ ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ଆଲୋଡ଼ିତ କରିଥିଲା ସେଇଥିପାଇଁ ଇଂରାଜୀରେ ସେ ଗୋଟିଏ କବିତା ଲେଖିଥିଲେ ସେଲ୍ୟୁଟ୍ ଟୁ ଭଗତ ସିଂ
ଯାହାକି ଇଂରାଜୀରେ ତାଙ୍କର ଗୋଟିଏ କବିତା। ସେ ପ୍ରବନ୍ଧ ଲେଖିଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ସମୟ ଅଭାବରୁ ତାକୁ ସଂଶୋଧନ କରିପାରିନାହାନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ କୈଳାସ ଚନ୍ଦ୍ର ଏବଂ ଚକ୍ରଧର ମହାପାତ୍ର ତାକୁ ସଂଶୋଧନ କରିଛନ୍ତି। ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଭାବରେ ନିଜ ଜୀବନରେ ଘଟିଥିବା ଘଟଣାର ପ୍ରଭାବ ତାଙ୍କ ଉପରେ ପଡ଼ିଛି। ପାରିବାରିକ ଜୀବନର ଆର୍ଥିକ ସ୍ଥିତି ତାଙ୍କୁ ବିଶେଷ ଭାବରେ ସଂଘର୍ଷଶୀଳ କରିପାରିଥିଲା। ଇଏ ହେଲା ତାଙ୍କର ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ପ୍ରଭାବ। ପରୋକ୍ଷ ଭାବରେ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଓଡ଼ିଶାର ସାମାଜିକ ଧାର୍ମିକ ଭାରତ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ତତ୍କାଳୀନ ରାଜନୈତିକ ପରିସ୍ଥିତି, ନିଜର ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଧର୍ମ, ହିନ୍ଦୁ ଧର୍ମ, ସ୍ୱାମୀ ବିବେକାନନ୍ଦ, ଚକ୍ରଧର ମହାପାତ୍ର, କୈଳାସ ଚନ୍ଦ୍ର ରାଓ, ସମସାମୟିକ କବି ନନ୍ଦକିଶୋର ବଳ, ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ କବି ମଧୁସୂଦନ ରାଓ ଇତ୍ୟାଦିଙ୍କର ପରୋକ୍ଷ ଏବଂ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ପ୍ରଭାବ ତାଙ୍କ ଉପରେ ପଡ଼ିଛି। ନିଜ ମାଆଙ୍କର ଧାର୍ମିକ ଜୀବନ, ନିଜର ଜୀବିକା, ଚିକିତ୍ସା ଜୀବିକା, ପ୍ରେମ ଜୀବନରେ ବିଫଳତା, ତତ୍କାଳୀନ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ଶୋଚନୀୟ ପରିସ୍ଥିତି ପ୍ରଭୃତିର ପରୋକ୍ଷ ପ୍ରଭାବ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ରଚନାରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବିଚାରଧାରା ଥିଲା। ସାହିତ୍ୟିକ ରଚନା ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବିଚାରଧାରା ପରି ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦତାବାଦୀ ଥିଲା। ଏଇ ଯୋଉ ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦତାବାଦୀ ହିନ୍ଦୀର ଛାୟାବାଦୀ କାବ୍ୟର ଗୋଟିଏ ବିଶେଷ ପ୍ରବୃତ୍ତି ଯାହାକି କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କ ଠାରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। ଗତାନୁ ମୁଁ ଟିକେ ଏଇଠି କହିଦିଏ, ତେଣୁ ଛାୟାବାଦର ଯୋଉ ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦତାବାଦ ପ୍ରବୃତ୍ତି ରୀତିକାଳରେ ଘନାନନ୍ଦ ଏକମାତ୍ର କବି ଯିଏକି ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦତାବାଦୀ ରୀତିମୁକ୍ତ କବି ଥିଲେ, ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଛାୟାବାଦରେ ତାକୁ ଗ୍ରହଣ କରାଯାଇଛି। ଏବଂ ନିରାଲା କୁହନ୍ତୁ କି ମହାଦେବୀ ବ୍ରହ୍ମା କୁହନ୍ତୁ, ଏ ଯୋଉ ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦତାବାଦୀ ପ୍ରବୃତ୍ତି ଛାୟାବାଦରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ, ନୂତନ ଭାବରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଗତାନୁଗତିକ ସାହିତ୍ୟ ରଚନାକୁ ପସନ୍ଦ କରୁନଥିଲେ। ତାଙ୍କ ବିଚାରଧାରା ଥିଲା ପ୍ରଗତିଶୀଳ। ଗୋଦାବରୀ ସହ ମହାପାତ୍ର ଗୋପବନ୍ଧୁଙ୍କର ଜାତୀୟତାବାଦୀ କବିତା ଦ୍ୱାରା ମୁକ୍ତି ଆନ୍ଦୋଳନରେ ସେ ମୁକ୍ତି ଆନ୍ଦୋଳନ, ଏବଂ ଅନ୍ୟ ପକ୍ଷରେ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ରବୀନ୍ଦ୍ରନାଥଙ୍କର ଗୀତାଞ୍ଜଳି ଦ୍ୱାରା ପ୍ରଭାବିତ ହୋଇ ବ୍ୟକ୍ତିବାଦୀ କବିତା ସେତେବେଳେ ଲେଖାଯାଉଥିଲା। ଏଇଭଳି ପରିସ୍ଥିତିରେ ଗୋଟିଏ ପଟେ ମୁକ୍ତି ଆନ୍ଦୋଳନ, ଗୋଟିଏ ପଟେ ଗୀତାଞ୍ଜଳି ଭଳି ବ୍ୟକ୍ତିବାଦୀ କବିତା ରଚନା ହଉଥିଲା ବେଳେ, ଏ ପରିସ୍ଥିତିରେ ସେ ନିଜର ହୃଦୟର ଯୋଉ ଅବ୍ୟକ୍ତ କଥାକୁ ଭାଷା ମାଧ୍ୟମରେ ବ୍ୟକ୍ତ କରିବା ଏବଂ ନିଜର ସୁଖ ଦୁଃଖର ଯୋଉ ଉଚ୍ଛ୍ୱାସକୁ ପ୍ରକାଶିତ କରିବା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ଯୋଉ କବିତା ରଚନା କରିବା ପାଇଁ ସେ ମନ ବଳେଇଲେ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ନିଜର ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଏବଂ ସମକାଳୀନ ଯୁଗର କାବ୍ୟଶୈଳୀକୁ ମହତ୍ତ୍ୱ ବିଶେଷ ଭାବରେ ସେ ଦେଇନାହାନ୍ତି। ଅବଶ୍ୟ ତାଙ୍କର ପ୍ରଭାବ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ, କିନ୍ତୁ ବିଶେଷ ଭାବରେ ସେ ନିଜର ଯୋଉ ଭାବୋଚ୍ଛ୍ୱାସକୁ ମହତ୍ତ୍ୱ ଦେଇଛନ୍ତି। ଏଣୁ ତାଙ୍କର କବିତା ଗୋଟିଏ ପଟେ ଭକ୍ତି ଯୁଗ, ଅନ୍ୟ ପଟରେ ପ୍ରଗତିବାଦୀ ଯୁଗର ସମିଶ୍ରଣ କହିଲେ ଅତ୍ୟୁକ୍ତି ହେବ। ଜାତୀୟବାଦୀ କବିତା ସହିତ ଯେତେ ଦୂର ଆମେ ସମ୍ବନ୍ଧ ଦେଖିବା, କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀ ଭାରତର ରାଜନୈତିକ ପରିସ୍ଥିତି ସହିତ ପରୋକ୍ଷ ଭାବରେ ପ୍ରେରିତ। ଛାୟାବାଦୀ, ସବୁଜବାଦୀ, ରହସ୍ୟବାଦୀ କବିତା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ନିଜର ନାରୀଜନ୍ୟ ପ୍ରେମ ଭାବନା ଦ୍ୱାରା ସେ ବିଶେଷ ଭାବରେ ପ୍ରେରିତ। ନିରାଶାର ଶେଷ ପାହାଚରେ ତାଙ୍କର ହୃଦୟରେ ବିଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତିଭାବ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୋଇଛି ଏବଂ ଅନେକ ଭକ୍ତିମୂଳକ ଗୀତ ବା ଛାନ୍ଦ ସେ ରଚନା କରିଛନ୍ତି, ଯେଉଁଥିରେ କୈଳାସ ଚନ୍ଦ୍ର ରାଓ ବା ତାଙ୍କର ପତି କେପି ବ୍ରହ୍ମଚାରୀଙ୍କର ସ୍ମୃତି ଆଦୌ ନାହିଁ। ଯଦି ତୁଳନା କରିବା ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ପ୍ରଭାବ ବିଷୟରେ ପର୍ଯ୍ୟାପ୍ତ ସମାନତା ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। ଓଡ଼ିଆ ଏବଂ ହିନ୍ଦୀ ସାହିତ୍ୟରେ ଆଧୁନିକ ଯୁଗ ପୂର୍ବରୁ ରୀତି ଯୁଗ ଥିଲା। ହିନ୍ଦୀରେ ତାହା ରୀତି ଯୁଗ, ଓଡ଼ିଆରେ ତାହା ଭଞ୍ଜ ଯୁଗ ଭାବରେ ନାମିତ। ହିନ୍ଦୀରେ ରାମଚନ୍ଦ୍ରିକା ଯେତେବେଳେ କେଶବ ଦାସ ଲେଖିଲେ, ଓଡ଼ିଆରେ ସେତେବେଳେ କବି ସମ୍ରାଟ ଉପେନ୍ଦ୍ର ଭଞ୍ଜ ବୈଦେଶୀ ବିଳାସ ଲେଖିଲେ। ହିନ୍ଦୀରେ 1850ରୁ 1870 ରୀତିକାଳ ପରେ ନବଜାଗରଣ ଫଳସ୍ୱରୂପ ଭାରତନ୍ଦୀ ଯୁଗର ସୂତ୍ରପାତ ହେଇଥିଲା ବେଳେ, ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟରେ ଫକୀରମୋହନ ରାଧାନାଥ ଯୁଗର ଆବିର୍ଭାବ ହୋଇଥିଲା। ଉଭୟ ସାହିତ୍ୟର ପ୍ରବୃତ୍ତି ସମାନ ଥିଲା।
द्विवेदी युग सहित ओडिया सत्यवादी युग छायावादी युग सहित ओडिया सबुज युग सहित समानता देखा मिले। कुंतला कुमारी समय हिंदी साहित्य छायावाद उषाकाल माने कुंतला कुमारी आसवा बेलू छायावाद प्रारंभिक युग आरंभ होता ठीक आरंभ होता है। कुंतला कुमारी जहाँ मुझे कहती छायावाद द्वारा प्रभावित हो पारती यार उत्कृष्ट प्रमाण पाखे ना। कुंतला अनेक वर्ष पर महादेवी छायावाद काव्य कृति कर छायावाद प्रति आकृष्ट होती अभिज्ञतार महान कवि हो पारी साम्राज्ञी हो पारी मेटी प्रतिभा गोटे उक्ति कोई उद्धत करी ताले से मतरे कुंतला कुमारी जदि दीर्घजीवी होते तेरे महादेवी बहुत पूर्व छायावाद प्रमुख आवाहिका हो पारी था प्रकृत सतकथा एवं नाइटिंगेल उपाधि विभूषित हो पारी था प्रतिभा राय ये उक्ति मत बहुत भल लगला तेनाली मुझे कोट कर दीर्घजीवी हो पारी था से महादेवी वर्मा ठीक आहरी उत्कृष्ट कवि हो पारी था। वृंदावन आचार्य इतिहास कुंतला कुमारी को सबुज युगर न मानिक सत्यवादी युगर जहाँकि भाई टिके पूर्व उल्लेख करुले सत्यवादी युगर कवि बोली मानी किंतु जानकी बल्लभ महंती कविता गुड़ को रोमांटिक रोमांटिसिज्म द्वारा प्रभावित रचना मन कर दुई जन तुलना करने महादेव वर्मा उत्तर प्रदेश तेणु उत्तर प्रदेश देशर बा केंद्रीय राजनीतिर विशेष निकटवर्ती हो पारे। कुंतला कुमारी विवाह पर दिल्ली रे रही देशर राजनीति सहित परिचित हो पारे तेणु केंद्रीय देशर केंद्रीय राजनीति सहित उभय परिचित। कुंतला कुमारी जन्म ओडिशा न हो गोटे हिंदी भाषी प्रदेश में होता माता पिता ओडिया थे जीवन प्रारंभिक वर्ष बर्मा परवर्त समय ओडिशा वैवाहिक जीवन दिल्ली रे भारतीय राजनीति प्रत्यक्ष प्रभाव दृष्टि भारतीय दार प्रवृत्ति कवित देखा मिले। मातृभूमि एवं मातृ जन्मभूमि भाव से ओडिशा को ग्रहण कर महादेवी वर्मा पिता सहित भारत बर्षर दुई तीनो स्थान अवस्थान कर शेषे इलाहाबाद को से निजर कार्य क्षेत्र भाव ग्रहण कर शेष समय पर्यंत इलाहाबाद रही एणु उभय कवयित्री भारत परिस्थिति सहित समान भाव प्रभावित हो पारी छायावाद युगरे रही भक्ति एवं आध्यात्मिकता रे भरपूर रहस्यवादी छंद लेखिबा लेखिबार एकमात्र कवयित्री होती महादेव कारण भक्ति युग सरी जाइला रीति युग सरी जाइला एवं आधुनिक युगर अनेक समय बीती जाइला यही छायावादी युगर रही मध्य भक्ति एवं आध्यात्मिकतार भरपूर रहस्यवादी छंद गीत लेखिवार महादेव वर्मा होती एकमात्र कवयित्री। ठीक से हीपरी उड़िया भाषा प्रेम और प्रेम और सौंदर्य को महत्व दे सबुज युगरे भक्ति और आध्यात्मिक चेतना को महत्व दे एकमात्र कवयित्री होती कुंतला कुमारी सावत तेणु ए दृष्टि देखा गले आध्यात्मिकता दृष्टि देखा गले उभय कुंतला कुमारी एवं महादेवी वर्मा कवित्रे अनेक समानता रही। हिंदी छायावादी युगर प्राय समस्त लक्षण भावगत एवं शैलीगत उभय उड़िया सबुज युगरे देखा मिले उदाहरण स्वरूप यह युगर रहस्यवादी और रोमांटिक कविता लेखिवार श्रेय महादेवी वर्मा को जाऊला बेले ओडिया भाषा कुंतला कुमारी सावत को जाए तेणु ए दृष्टि देखा गले रहस्यवादी रोमांटिक कविता को दृष्टि देखा गले उभय महादेवी वर्मा एवं कुंतला कुमारी निकट देखा मिले। निष्कर्ष भाव में कहवाक गले साहित्यिक परिस्थिति दृष्टि अनेकांश रे समान महादेव कवित निज युगर प्रभाव देखा मिलता बेले कुंतला कुमारी कवित मिले ना काव्य पूर्ववर्ती परवर्ती एवं समकालीन ये तीन प्रकार युगर प्रभाव दृष्टिगोचर हुए तेणु ये प्रभावगत या पर देखा आम दुई जन कवित
प्रकार टाइप प्रथम देखा कुंतला कुमारी आकार दृष्टि देखा गले कुंतला कुमारी कविता दुई प्रकार गोटे क्षुद्र आ गोटे है दीर्घ अंजलि उच्छ्वास स्फुलिंग विविध कविता बरमारा ए सब क्षुद्र कविता गीत बा छंद आकार रचित अर्चना गोटे लंबा कविता बा दीर्घ कवितार संकलन प्रेम चिंतामणि गोटे गीति नाटिका टाइप र गड़जात कृषक एक लंबा गाथा कविता अटे मणिकांचन एक असंपूर्ण खंडकाव्य केते कहया को खंडकाव्य मानुछन्ते केते कहया को दीर्घ कविता बोली मानुछन्ते लंबा कविता बा दीर्घ कविता न लेखिवार कारण दुईटी आम नहीं पार कुंतला कुमारी पक्ष कुंतला कुमारी कविता को आत्मतृप्ति लिखिंट जहा कहते स्वानुभूति आत्मसुखाय ता ना डाक्तर वृत्ति को वृत्ति थाई एभली कविता से बाहर कर पार न था तेणु एथर जना पड़ी जे से निज आत्मतृप्ति कविता रचना करुले सांसारिक जीवन रे प्राप्त दुख अवसाद प्रतारणा को व्यक्त करने कविता को से माध्यम भाव ग्रहण कर व्यक्तिगत कारण से लंबा कविता बा दीर्घ कविता लिखि पार ना आ गोटे है जुगीन परिस्थिति बा जो जुगर से थिले तार भी कारण रही कारण उत्तर राधानाथ युग विशेषतः सबुज युगर कवि व्यक्तिवादी थे युगर प्रभाव रु काव्य उपदेश ठारु दूरे जाइला यह कुंतला कुमारी प्रभाव यार पड़ी से मणिकांचन छड़ा मणिकांचन कविता छड़ा अन्य कौनसी दीर्घ कविता लिखि ना गीतर विशेषता है छांदर विशेषता है प्रेम प्रधान भक्तिमूलक गीत दार्शनिक रहस्य रहस्यात्मक गीत प्रतीकात्मक गीत प्रकृतिमूलक गीत संबोधन गीत विषाद गीत प्रसाधन गीत क्षुद्र गीत आत्मकथानक गीत आत्मकथात्मक गीत एवं भक्तिमूलक गीत ये है कुंतला कुमारी गीत कवितार प्रकार भेद से भाई महादेवी वर्मा गीत कवितार मध्यम प्रकार भेद रही केवल महादेवी वर्मा वे दिन मैं और तुम ये दुई चारोटी दीर्घ कविता छड़ा से अन्य कौन दीर्घ कविता लिखि ना जहाँ इंद्रकुमती स्फुट कविता छोट छोट क्षुद्र कविता इतने दुईटी कारण गोटे है जुगीन प्रभाव आ गोटे व्यक्तिगत आग्रह जुगीन प्रभाव है से जुगर प्रभाव दृष्टि देखा गले द्विवेदी जुगर जो इतिवृत्तात्मकता थी ता विरुद्ध छायावादी कवि महाकाव्य प्रबंध काव्य को महत्व देना महादेवी से महाकाव्य लिखि ना कमायनी देखा गले छायावादर व्यक्तिगत आग्रह है गीति काव्यर महत्व तेणु गीति काव्यर महत्व दृष्टि निहार रश्मि नीरजा सन्धे गीत दीपशिका रब कविता गीति कविता गोटे हेले भी लंबा कविता नहीं सब गुड़िक क्षुद्र कविता छोट छोट कविता एवं या गीति कविता छंदबद्ध तेणु यह निर्गुण गीत भी कहुए से निर्गुण उपासिका थे संगीतात्मकता कल्पना प्रवणता रहस्यात्मकता आत्माभिव्यक्ति वैयक्तिकता पर्सनल चॉइस स्वानुभूतिमूलकता आत्मनिष्ठता संवेदनात्मकता सौंदर्यानुभूति संक्षिप्तता ये सब कवितार प्रवृत्ति विशेषता अधिकांश कविता गेय गेय माने जहाँ को गान करा जाई पारे संगीतबद्ध स्वरूपगत महत्व दृष्टि देखा गले प्रेम प्रधान रहस्यमय गीत भितर निहार एवं रश्मि रे संकलित कविता गुड़िक
आसिब दार्शनिक रहस्यात्मक गीत भितरे तांकर सांध्य गीत एवं दीपशिखार अधिकांश कविता एही कैटेगरी रे प्रतीकाश्रित कविता मध्ये तांकर रहिछि प्रकृति मूलक गीत कविता रहिछि चिंतन परक गीत कविता रहिछि रूपक गीत रहिछि संबोधन गीत रहिछि स्मृति गीत रहिछि विषाद गीत रहिछि प्रसादन गीत रहिछि आत्मकथात्मक गीत रहिछि तणु ए सब कुंतला कुमारी परि तांकर गीत कविता रे महादेव वर्मा का गीत कविता रे ए सब प्राय अधिकांश समान प्रवृत्ति समान प्रकार कविता देखा मिले प्रतीकात्मक गीत रे तांकर प्रसिद्ध कविता ला पंथ होने दो अपरिचित प्राण रहने दो अकेला ये महादेव वर्मा का प्रकार भेद रे देखा मिले तांकर अन्यान्य जदि आमे देखिबा दुई जनकर कृति को टिके टिके खाली जदि महादेव कुंतला कुमारी परिचय देवी ताक कविता मध्य रे अंजलि 1922 रचित एतरे 105 टी कविता संकलित एतरे जिज्ञासा मूलक निरीह भावना मूलक प्रार्थना गीत बा आवाहन मूलक ब्याज स्तुति मूलक स्वरूप निरूपण कविता मिलन सूचक कविता विरह प्रेम सूचक कविता बा वेदना मूलक कविता आशा विश्वास उत्साह उत्साह मूलक कविता प्रकृति प्रेम संबंधी कविता ए भले 9 प्रकार रो कविता अंजलि रे संग्रह करा जाय छी 105 टी कविता मध्य रे जिज्ञासा मूलक कविता रे मु कते गुडी उदाहरण आपन माने के देवी से प्रश्नोत्तर का पई किए संधाने प्राणे मोरी के जागे प्राणे मोर के जागे किए से थिला से तो गला से की बुझे किए से मु ताकू केबे ये सब कविता हला जिज्ञासा मूलक कविता इतरे सब देखिबे से किए किए थिला तण हु इज ही तण हु जो जिज्ञासा मूलक जानिवार इच्छा से के से जो रहस्य ए रहस्य को सेतरे जिज्ञासा माने रहस्य से रहस्य को भेद करिवा तांकर उद्देश्य थिला ए कविता रे अंजलि रे से लिखिसंती निरीह भावना मूलक कविता रे कहि न पारिबी करुणा भिकारी उद्देश्य अपराध दिन भिकारी ए सब निरीह भावना माने तांकर करुणा मूलक भावना देखिया को मिले प्रार्थना गीत बा आवाहन मूलक गीत भाव रे निवेदन आवाहन आह्वान सेविकार शक्ति प्रार्थना आश प्रार्थना आश पराथरे निवेदिबी वंदना पूजा पद्धति गुहारी मु देली विनती पारिकर ये सब प्रार्थना प्रेयर संग आवाहन मूलक गीत ब्याज स्तुति मूलक भितरे आक्षेप मिच्छे देखी नहीं बोली अभिमाने अविश्वास कूटनीति आखि बुझीबी केते ये सब ब्याज स्तुति मूलक बा ताकु बहाना रे ब्याज स्तुति बा जाग कोंदी निंदा छळ रे प्रशंसा मूलक गीत स्वरूप निरूपण रे सेपळी अनेक गुडीय गीत रहिछि मिलन सूचक गीत रे मध्य कते गुडीय गीत रहिछि 6 गीत विरह प्रेम रूप करे जेटा कि वेदना मूलक पीड़ा मूलक एथरे रहिछि तापरे आशा विश्वास उत्साह जनक कविता रहिछि एबळी 500 टी कविता 9 टी पर्याय रे 9 टी विभाग रे जदि आमे देखिबा देखिया को मिले द्वितीय रे देखिया गले तंगर द्वितीय कविता ला उत्साह जाके 1924 मसिया रे रचित एथरे 6 टी दीर्घ कविता संकलित प्रथम आधुनिक कविता ला तारा प्रति एथरे शेफाली प्रति चंद्र प्रति कामिनी प्रति कमल प्रति तारा प्रति सहकार प्रति कविता गुड़ी का संकलित तेणु एटी सब कविता रे प्रति लागिछि तेणु 6 कविता एथरे संकलित से भले तृतीय हला अर्चना जो कि 1927 मसिया रे रचित यहा कविवर राधानाथ राय को समर्पित हेछि प्रथम कविता राधानाथ को अर्पित बिल्व
बिल्वदल टी राधना तराई को समर्पित से बोली दुर्बादल से पितृप्रतिम नंदकिशोर बल को समर्पित कर चंपा दल से भक्त कवि मधुसूदन राव को समर्पित कर सत दल से ब्रजसुंदर दास पुत्र सत्यसुंदर दास को समर्पित कर चारिटी अध्याय अर्चन संकलित हो चतुर्थ पुस्तक हैला स्फुलिंग या 1926 रचना एवं 1929 प्रकाशित एथेरे देश प्रेम भावन स्फुलिंग चिंगारी जहाँ कहती से भाव कविता गुड़िक संकलित पंचम कविता हैला पंचम पुस्तक हैला आह्वान 1930 मसीह दीर्घ कविता गांधीजी द्वारा आह्वान दि जाता सत्याग्रह आंदोलन में सम्मिलित होगा देशवासी मान को से आह्वान कर माध्यम रे कारण 1930 ये कविता पंचमटी है प्रेम चिंतामणि 1930 प्रकाशित यह गीति कविता रे एक समूह नायक कृष्ण को एथेरे प्रेम चिंतामणि कह जाए आर्तवल्लभ महांती यार भूमिका लिखिंटी यह एक गीतिनाट्य गुच्छ सप्तम पुस्तक हैला ओडिया कांदणा जहाँ कि 1936 मसीह प्रकाशित जेतेबेले कि स्वतंत्र ओडिशा गठन हैला स्वतंत्र ओडिशा गठन हवा समय रे या प्रकाशित होइछि एवं 12 गोटी छोट छोट कविता एथिरे संकलित एथिरे ओडिशा रा जो दुख दन्य मार्मिक वर्णना करा जाइछि। अष्टम कविता पुस्तक हैला गडियात कृषक या 1939 मसीह रे रचित कहानी माध्यम रे एथिरे गोटे गरीब लोकर करुणा दृश्य वर्णना करा जाइछि। से गरीब लोकटी हैला गोकुली नायक गोकुली नायक रा दुख वेदना को एथिरे प्रकाश करा जाइछि। नवम पुस्तक टी हैला मणिकांचन या गोटे कविता एकक कविता जहाँ कि असंपूर्ण कम्प्लीट है ना इनकम्प्लीट खंडकाव्य हिसाब रे से लिखुले बोधे कम्प्लीट हैला नहीं गोटे दीर्घ कविता कह जाए सावित्री सत्यवान नामक पुराणवर्तित उपाख्यान को यार कथा वस्तु भाव रखा जा। दशम पुस्तक है विविध भिन्न भिन्न भावधारा कविता को एथेरे स्थानित कर वर्षा विषय कविता सबुठारु दीर्घ काली काली माने आसंता काली आसंता काली को काली को मानवीकरण करी मनुष्य भाव रे मानवीकरण करी अनेक आशा आकांक्षा बांधी करी मनुष्य जमिति अनेक आशा आकांक्षा बांधि था सेपरि काली आसंता काली टुमरो कवितारे वर्णना करछन्ति। बरमाला कविता एतरे बहुत गुड़े हिंदी कविता संकलित कुंतला कुमारी हिंदी भल भाव जानते एथेरे अनेक हिंदी कविता जिते हिंदी कविता रही बरमाला रे संकलित कर प्रथम कविता टी चाचा नेहरू को अर्पित द्वितीय कविता चरखाधारी एवं मतवारे ये दुईट हिंदी कविता गांधीजी को प्रशंसा कर लिखिं देशात्मबोध कविता एथेरे संकलित हो रहा मुझे दु चार उदाहरण देवी प्यारा हिंदुस्तान तिरंगा झंडा भारत मुनि ना भूलना भाई हिंद है हरिजन पुकार दिल्ली मंत्र से स्वतंत्रता का गुंजना स्वदेश हो यही अनेक गुड़ी हिंदी कविता संकलित जमी के नीचे हाय समय भारत रे आसीतवा भयंकर भूमिकंपर मार्मिक दृश्य को ये बरमाला रे से संकलन कर बेसुर बांसुरी बेसुर बांसुरी गोटे दार्शनिक विरह वेदना मूलक कविता एथेरे भक्ति भाव भरी रही गोटे उदाहरण एथेरे कविता गोटे पंक्ति खाली उदाहरण देवी दिल का दर्द मैं सुनाऊं किसे कोई दर्द सुनने वाला भी हो दिल का दर्द मैं सुनाऊं किसे कोई दर्द सुनने वाला भी हो आंखों का आंसू दिखाऊं किसे कोई उसे पूछने वाला भी हो। तो तेणु
कुंतला कुमारी केते सुंदर कविता ये बरमाळारे संकलित करी पारिछंती या सुनिकरी बा या जानिकरी आश्चर्य लागुथव किंतु या प्रकृतरे सत्य यथार्थ महादेव कुंतला कुमारी बहुत सुंदर हिंदी कविता ये बरमाळा पुस्तक रे संकलित करिछंती या हला कुंतला कुमारी कविता अन्य जदि आमे देखिबा अन्य कविता छड़ा अन्य विधा जदि देखिबा आ गोटे उभयंकर उभय महादेवी एवं कुंतला कुमारी विशेषता हला दुई जन जाक सुंदर भाषण दे पारथिले तेणु महादेवी वर्मा संभाषण एवं कुंतला कुमारी अभिभाषण ये दुईटी दुईटी पुस्तक रे संकलित जो संभाषण रही महादेवी वर्मा कुछ विचार उत्तेजक भाषण केते गुड़े थॉट प्रोवोकिंग स्पीच एतरे संकलित रही सेतिमध्यरु विक्रम यूनिवर्सिटी उज्जैन कन्वोकेशन रे एड्रेस देथिबा शिक्षार उद्देश्य विषय रे गोटे प्रबंध रही मातृभूमि देवो भव हीरालाल कुंवर कॉलेज रे कन्वोकेशन रे से स्पीच देथिले तेणु मातृभूमि देवो भव प्रबंध टी सेतरे रही प्रकृति जो प्रकृति जो परिवेश प्राकृतिक परिवेश जो बलरामपुर गांव गाँ रही बलरामपुर गाँव प्रकृति चित्रण चित्रण मध्य रही भारतीय संस्कृति पृष्ठभूमि वर्णना मध्य रही जो थे कि सप्त सिंधु समुद्र हिमालय गंगा जमुना ये प्रबंध गुड़ी रही भाषण जो स्पीच देते भाषा के प्रश्न बोली गोटे स्पीच से रही जहाँकि हिंदी विशेषता को देखा जाए हमारे देश और राष्ट्रभाषा विषय गोटे स्पीच रही साहित्य और साहित्यकार विषय गोटे स्पीच संभाषण रही नए दशक में महिलाओं का स्थान ए विषय गोटे रही एवं सुंदर जो भाषण देते तार संकलन रही ठीक से कुंतला कुमारी अभिभाषण बहुत सुंदर अभिभाषण संकलित हो 1934 नवंबर 25 तारीख रे प्रवासी उत्कल सम्मेलन द्वितीय बैठक रे सभानेत्री हिसाब से प्रेसिडेंट हिसाब से जो स्पीच देते भाषण देते बहुत सुंदर भाषण ताकू संकलन कर एथरे ओडिया श्रमिकंकर दुर्दशा सहित ताकर जो उन्नतिर उपाय विषय उल्लेख रही या छड़ा कुंतला कुमारी लेटर्स पत्र साहित्य को मध्य अवदान कम नुह दिल्ली थिला बेले व्यवसाय और पारिवारिक दायित्व हेतु लेखिबा को समय मिलनथिला तथापि से दिल्ली रे चिट्ठी दिल्ली रे चिट्ठी दिल्ली चिट्ठी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आठटी चिट्ठी दिल्ली चिट्ठी भाव रे आठटी अध्याय रे विभिन्न पत्र को संकलित करिसेंती तण पत्र साहित्य को कुंतला कुमारी दान कम नुह तण एई भाव रे देखिया को गले महादेवी वर्मा एवं कुंतला कुमारी साहित्य रे बहुत साम्य देखा मिले जदि तांकर महादेवी वर्मा विशेषता आम देखा चाहिबा ताले महादेवी वर्मा जो गीति कविता गुड़िक रही छायावाद स्पष्ट प्रभाव देखा मिले या छड़ा तांकर गीति कविता रे भावर एकरूपता सहित विविधता भी मध्य रही विभिन्न प्रकार पॉइंट को लेकर से लिखिचंती मुता खाली कवितार परिचय संक्षेप रे दे दिया 5 मिनट भितरे प्रथम कविता ला निहार निहार कविता प्रतीकात्मक भाव रे एक धूमिल विषादपूर्ण वातावरण को सृष्टि करा जायछि एतरे अज्ञात आराध्यर उपासना अननोन अननोन गॉड अज्ञात आराध्य जो जे अच्छा परमेश्वर
परमात्मा तांकर उपासना करा जाए थी। कौतूहल जिज्ञासा विस्मय आत्मनिवेदन आदि छायावाद जो प्रवृत्ति रही देखा मिले। द्वितीय सांध्य गीत संध्यार सौंदर्य मूलक छांदपरक गीत गुड़िक प्रतीकात्मक भाव सांध्य गीत संकलित कर द्वैत अद्वैत डुआलिज्म अद्वैत तो द्वैत अद्वैत समिश्रण देखा मिले। तृतीय कविता दीप्सिका एथेरे विरहर घनीभूत दुख जहाँ कहते दुखवाद विषय में कहती दुखवाद प्रवृत्ति एथेरे देखा मिले। साधनार आत्मारे रूपायित गोटे खाली दुईट पंक्ति उदाहरण भाव में कहि मैं नीर भरी दुख की बदली मैं नीर भरी दुख की बदली विस्मृत नवका कोई कोना मेरा न कभी अपना होना परिचय इतना इतिहास ही उमड़ी कल थी आज मिट चली। तो ये है दीपशिखार गोटे कविता जहाँ कि विरह घनीभूत वेदना दुख को लेकर से लिखिंटर दुख जहाँ कि आम आलोचना कले निजर दुख नुह पर्सनाल दुख नुह निजर वैयक्तिक दुख को से कमी परमार्थ जो रहस्य भाव परमार्थ भाव विनियोग करवर्ट कर बहुत सुंदर भाव से देखते। महादेवी वर्मा सब बड़ा बड़ प्रवृत्ति है वेदना वेदना को यदि आम देखा सात आठ प्रकार विभाजन करे वेदना वैयक्तिक मान निजी पर्सनल विरह वेदना दार्शनिक वेदना रहस्यवादी वेदना विश्व वेदना करुणामयी वेदना लौकिक वेदना छायावादी वेदना। छायावादी वेदना मान व्यक्ति कारण छायावाद व्यक्तिवादी वेदना हो जाता रूप नहीं जाता। प्रकृति प्रेम मध्य देखा मिले प्रकृति सहित तादात्म एकाकार हो जा विराट की छाया अनुभव विराट माने जो परमेश्वर विराट रूप विराट अनुभूति रहस्य प्रकृति अलंकरण रूप मानवीकरण रूप मानवीकरण पर्सनिफिकेशन रूप मानव भावनार अनुरंजित रूप प्रकृति को पृष्ठभूमि भाव उद्दीपन भाव आलंबन भाव आलंबन रे कोमल एवं उग्र दुटा निया जाय परे निराश एवं दुखर प्रेरक भाव उपदेशक भाव प्रतीकात्मक भाव नारी भाव परमात्मा आत्मार मिलन रे सहायिका भाव प्रकृति को से ग्रहण कर द्वितीय अल्प समय देश प्रेम कवित देखा मिले जहा कि स्वतंत्रता आंदोलन असहयोग आंदोलन प्रभाव रही कि अग्निरेखा कवित देखा मिले। केतक विद्वान प्रगतिशील प्रवृत्ति आख्या तृतीय प्रवृत्ति है रहस्यवादी भाव ये रहस्यवादी दार्शनिक एवं भक्ति भाव दुईट भाव देखा मिले। मुझे कही रखे ये रहस्यवादी भाव कबीर परे आधुनिक जुगर 1920 परे देखा मिलला ये शब्द शुणा को मिलला तेणु प्रथम को महादेवी वर्मा महादेवी वर्मा प्रयोग कले वेदांत अद्वैत भावना कवित देखा मिले। संत कवि आम जो निर्गुण संत कवि पढ़ले भक्ति काव्य रहस्य भावना जो रही क्षण भांगुरता बाह्य संसार हूँ क्षण क्षणिक ये भावना मध्य देखा मिले। विरह निवेदन प्रेमर तीव्र अभिव्यक्ति रहस्यवादर विभिन्न सोपान विभिन्न स्टेजेस रहस्यवादी साधनार सोपान संबंध रूपदर्शन विरह वर्णना पत्र लेखन अभिशार मिलन ये सब स्टेज गोटे परे गोटे गोटे परे गोटे महादेवी वर्मा रहस्य भावना रे देखा मिले। छायावादी भाव छायावादी जेहेतु महादेवी वर्मा छायावाद रमुख कवयित्री थे
तेणु छायावाद प्रवृत्ति पाखे देखा मिले ए चारोटी प्रवृत्ति विशेषकर मनुष्य आंतरिक सौंदर्य प्रकृति मध्यम प्रकृति मध्यम मनुष्य आंतरिक सौंदर्य ये प्रवृत्ति सहित सौंदर्य विस्मय प्रवृत्ति प्रकृति सौंदर्य करुणा प्रकृति नारी रूप ये चारोटी प्रवृत्ति प्रकृति प्रकृतिगत जो छायावाद प्रकृति सौंदर्य वर्णना गोटे विशेष अंग भाव परिगणित तेणु छायावाद छायावाद महादेव वर्मा जो प्रवृत्ति रही चार गोटी प्रवृत्ति प्रकृति षष्ठ प्रवृत्ति हेला रहस्यवादी भावना सप्तम टी हेला तत्व चिंतन वेदनार गान रूप प्रवृत्ति बिवृत्ति नवम टी हेला देश प्रेम व राष्ट्रीय भावना पराधीन थिला देश पराधीन थिला तेणु स्वाभाविक भाव रोसी ना कौन कारण दशम है श्रृंगारितार भावना एवं अंधिकता एगार है वैयक्तिक चिंतन एवं आत्माभिव्यक्ति जो जीवन दर्शन थिला से संघर्ष सौंदर्य चेतना एवं दार्शनिक भाव प्रमुख भाव रे देखा मिले मुझे बेस समय ने ना मुसहित निष्कर्ष भाव इतनी मात्र कहना चाहे मोर शिक्षार्थी बंधु मान तुलनात्मक साहित्य विद्यार्थी हिसाब से जिते बे दुईटी भाषार गोटे विधा विधा मान साहित्य गोटे अंग जहाँकि कविता कवि कवि हिसाब से दुईटी भाषार दुईज विशेषकर नारी कवि कवयित्री को आलोचना कर दुई जन जाक गोटे समय गोटे जुगर एवं प्रवृत्तिगत समानता एवं गोटे परिस्थिति रे थिबारु हमें दुई जन जहाँ आम आलोचना कले अनेक गुड़े साम्य देखा मिले अनेक गुड़े वैषम्य मध्य रही तुलन तो खाली साम्य साम्य हबनी समानता हबनी वैषम्य मध्य देखा मिले अनेक गुड़े वैषम्य रही जहाँकि समय अभाव निकट उपस्थापन करना तेणु साम्य एवं वैषम्य देखा गले उभय महादेव वर्मा और कुंतला कुमारी सावत अनेक समानता रही मोट उपर कह मोटामोटी कह गोटे सामग्रिक भाव कह दुईज प्रवृत्ति दुईज कवित प्रवृत्तिगत समानता अनेक अनेक मात्रा रे भरी रही जहाँकि गोटे सांस्कृतिक एकता गठन करने बहुत बड़ भूमिका ग्रहण उड़िया हिंदी बा उड़ीसा एवं हिंदी भाषी प्रदेश भितर गोटे एकात्म भाव प्रतिष्ठा करने गोटे कल्चरल इंटेग्रिटी स्थापना करने साहित्यर भूमिका जो महत्वपूर्ण तेणु से जो दुई कवयित्री कवि लेखक मान भूमिका अत्यंत गुरुत्वपूर्ण मुशा कर गोटे देढ़ घंटार आलोचन रु मोर विद्यार्थी बंधु माने किसी ग्रहण करेंगे जदि ग्रहण करेंगे मुझे निश्चय धन्य मन करी निजक एसत धन्यवाद प्रोफेसर जयंत कर शर्मा महोदय अति मते मते शुणुंट राधा राधाकांत शुभा जा हाँ सर शुभा जा धन्यवाद प्रोफेसर जयंत कर शर्मा महोदय अति विस्तृत भाव अति विस्तृत विशद भाव दीज कवि तुलनात्मक अध्ययन कले आम विद्यार्थी माने बहुत खुशी अच्छा बहुत आनंद प्रकाश कर चैट बॉक्स रे एवं मुझे जो बड़े पिला मान को ठीक 4:30 रे प्रश्न आह्वान करी जो प्रश्न गुड़िक से माने पचार विशेष करी छायावाद कौन छायावाद जुगर वैशिष्ट ए संपर्क आपण मु प्रश्न उत्थापन करने पूर्व पुनर्वार आपको विस्तृत भाव आलोचना कले एवं ये जो तुलनात्मक अध्ययन आम रखीचु विद्यार्थी मान निमित्त ए संपर्क आपण जो शेष मंतव्यटी अति उत्कृष्ट धरण थिला
विद्यार्थी माने या लेखि पारिले कि नाही ताको नोट कले कि नाही मु जाने पारेनी मु आउ थरे से प्रश्न कहि दउची शेष मंतव्यटी एया थिला जे भारत बर्षर सांस्कृतिक विविधता मध्यरे जे एकता रहिची सेई एकतार प्रतीक होंती कुंतला कुमारी सावत एवं महादेवी वर्मा जणे हिंदी भाषी जणे ओडिया भाषी दी जण जाक गोटिए समय रे रचना करचंती जणे प्रश्न विद्यार्थी प्रश्न पचारथिले जे महादेवी के वर्मा को द्वारा कुंतला कुमारी प्रभावित ना बंधु महादेवी वर्मा द्वारा को द्वारा कुंतला कुमारी प्रभावित नुहे दी जणकर कवितार स्वर समान एवं जयंत बाबू भल भाव आपण को बुझेदेले जे दी जणकर कवितार मुख्य स्वर होची वेदना व्यक्ति वेदना को नैवक्तिक वेदन से माने परिणत करचंती एवं से नैवक्तिक वेदन रु मुक्ति पाइबापी दु जन जाक दी कवि आध्यात्मिकता को उन्मोचन करचंती आविष्कार करचंती देखंतु मु आपण मान को टिके पछ को नै जाउछि गतकली रामचंद्र बेहरा ता पूर्व शांतनु कुमार आचार्य दुई जन जाक बरेण्य कवि बरेण्य लेखक सही गोटे कथा कहते पृथ्वीर समग्र यूरोप समग्र आमेरिका समस्त समग्र पाश्चात्य जगत ईश्वर को अस्वीकार करुवा बेले भारत आत्मारे ईश्वर बास करती ईश्वर बिना भारतीय जीवन भारतीय चिंतन असंभव तेणु दुटी भिन्न भाषा कविता रचना करुले दी जन भितर कवित अद्भुत साम्य रही जीवन भी अद्भुत साम्य रही तेणु जीवन रे जो साम्य रही जीवन दर्शन को ता अनुप्रेरित एवं से दीज दिओटी भाषार भारतीय भाषार दुईटी भारतीय भाषा साहित्य रचना करते भितर गोटे अभेद कथन संपन्न हो तेणु आज जो विद्यार्थी माने आम गहन उपस्थित थिले समस्त को मु धन्यवाद दौची तथापि मु गोटे प्रश्न नौची हाँ ठीक अच्छे मु गोटे प्रश्न नौची जयंत भाई छायावादी कविता कहले कौन बुझाए और छाया चित्र रे चरित्र गुड़िक किपर वर्णित होता है छायाचित्र छायावादी सहित किसी संपृक्त ना कि तथापि छायावाद कहले आम छायावादर पांचटी वैशिष्ट आप दिखु पे टे लिखि रखिए और मन रखिए प्रोफेसर जयंत कर शर्मा सर सर अपन अंकर माइक का सर अनम्यूट कर दो सर सर जानतो और ना से बोधे तंगर नेटवर्क प्रॉब्लम है जी से नहान थी सर असले हमें तंगु नबा आज जी हम कौन रे बहु विशिष्ट व्यक्ति अचंती बहु विशिष्ट व्यक्ति अचंती सेमान को भीतरे राजेन्द्र कॉलेज बलांगीर रो स्नातकोत्तर ओडिया विभाग रो मुख्य डॉक्टर बलभद्र दास अछंती बलभद्र बाबू मते सुनि पारछंती डॉक्टर बलभद्र दास डॉक्टर बलभद्र दास आ ना से भी मते सुनि पार नांती प्रोफेसर डॉक्टर रवींद्र कुमार दास आपण मते सुनि पारछंती सुनि पारछी हां ठीक धन्यवाद मंतव्य बहुत सुंदर मान कह बहुत गभीर भाव
ତାଙ୍କର ଭାବକୁ ପ୍ରକାଶ କଲେ ଆଉ ମାନେ ତାଙ୍କୁ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ଲାସ ଦିଆଯାଉ ମୋ ତରଫରୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ମାନେ ଆଉ ଟିକେ କ୍ଲିଅର କରିବେ ମାନେ ଠିକ ଅଛି ଆଲୋଚନା ଠିକ ଅଛି ବହୁତ ସଂକ୍ଷିପ୍ତରେ ହେଲା ପିଲାମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆଉ ଗୋଟେ ଯଦି ତାଙ୍କୁ କ୍ଲାସ ଦିଆଯାଆନ୍ତା ଆଉ ଟିକେ ଭଲ ହୁଅନ୍ତା କାରଣ ଏଟା ଗୋଟେ ନୂଆ ଜିନିଷ ଆଉ ମହାଦେବୀ ବର୍ମା ଆଉ ଆମର କୁନ୍ତଳା କୁମାରୀଙ୍କ ଭିତରେ ଯୋଉ ତୁଳନାତ୍ମକ ଅଧ୍ୟୟନଟା ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର ହବ ଭଲ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା ମାନେ ବହୁତ ଗଭୀର ଭାବରେ ଅଧ୍ୟୟନ କରିକି ସେ ଯୋଉ ମାନେ ଦେଲେ ତାଙ୍କର ବକ୍ତବ୍ୟ ରଖିଲେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଲା ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଅଭିନନ୍ଦନ ଆପଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଧନ୍ୟବାଦ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଆପଣ ସବୁବେଳେ ଆମ ଗହଣରେ ଅଛନ୍ତି ଏହା ଆମ ପାଇଁ ବଡ ଗୌରବର ବିଷୟ ସୁଦୂର ଶାନ୍ତି ନିକେତନ ଯେ ଆପଣ ଜଣେ ଛାତ୍ର ହୋଇ ଆମକୁ ସବୁବେଳେ ଶୁଣୁଛନ୍ତି ଏହା ଆମ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ମାନଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ପ୍ରେରଣା ଯୋଗେଇବ ଯେ ଏତେ ବଡ ବଡ ପ୍ରଫେସର ମାନେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ କ୍ଲାସରେ ଅଛନ୍ତି ଧନ୍ୟବାଦ ମଲା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଛାତ୍ର ବି ରହିବା ଆଉ ଶିକ୍ଷକ ବି ହେବା ଏଇଟା ତ ଚିତ୍ତ ଭାଇଙ୍କ ପାଖରୁ ଆମେ ସବୁ ଶିଖିଛୁ ନା ପ୍ରସନ୍ନ କିଛି କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ଡକ୍ଟର ପ୍ରସନ୍ନ କୁମାର ନାୟକ ଡକ୍ଟର ପ୍ରସନ୍ନ କୁମାର ନାୟକ ଅଛି ମଧ୍ୟ ନାହାନ୍ତି ଡକ୍ଟର ସୁନୀତି ଦେବତା ସାର୍ ନମସ୍କାର ହଁ କୁହନ୍ତୁ ସାର୍ ସାର୍ ଆଜିର ଆଲୋଚନାଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗିଲା ଆଉ ସବୁଠାରୁ ସାର୍ ଯେମିତି ଭାବରେ ଟିକିନିକି ଭାବରେ ସେ ଦି ଜଣ ନାରୀ କବିଙ୍କର ତାଙ୍କର ମୂଳରୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯୋଉ ଭଳିଆ ଭାବରେ ବର୍ଣ୍ଣନା କଲେ ଯେ ତାଙ୍କର ଜୀବନୀ ତାଙ୍କର ଜନ୍ମ ଠାରୁ ତାଙ୍କର ବୈବାହିକ ଜୀବନ ମାନେ କାହିଁକି ଆରମ୍ଭ କଲେ ନାହିଁ କି କଣ ହେଲା ସେଇ ସବୁଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ସବୁ ଜିନିଷ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ସେ ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍ତି ଆଉ ମୁଁ ଭାବୁଛି ଆମର ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ମାନେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ତାକୁ ବୁଝିପାରିଥିବେ ଚମତ୍କାର ଶୈଳୀରେ ସାର୍ ଅତି ଗଭୀରକୁ ଯାଇକିରି ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍ତି ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗିଲା ସାର୍ ଆଜିର କ୍ଲାସଟା ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଯେହେତୁ ଆପଣ ଆମକୁ ଏତେ ବଢିଆ ବଢିଆ ଲେଖକ ମାନଙ୍କୁ ଏତେ ବଢିଆ ବଢିଆ ସାହିତ୍ୟିକ ମାନଙ୍କୁ ଆମ ସାମ୍ନାରେ ଆଣିକିରି ଆମକୁ ବହୁତ କୃତଜ୍ଞ କରିଛନ୍ତି ସାର୍ ସେଇଥିପାଇଁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଧନ୍ୟବାଦ ମ୍ୟାଡାମ ପ୍ରଫେସର ଘନଶ୍ୟାମ ଦୀପ ପ୍ରଫେସର ଘନଶ୍ୟାମ ଦୀପ ଶୁଣିପାରୁଛନ୍ତି ମତେ ସାର୍ ନମସ୍କାର ହଁ କୁହନ୍ତୁ ପଦେ ସାର୍ ପ୍ରଥମେ ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ଆପଣଙ୍କୁ ସାର୍ ଯେ ବହୁତ ବଢିଆ ବଢିଆ ବହୁତ ଦିନ ହେଲା ବହୁତ ଉଚ୍ଚକୋଟୀର ଯୋଉ ଓଡ଼ିଶାରେ ଓଡ଼ିଶା ମାଟିର ବରପୁତ୍ର ଭଳିଆ ବିଶିଷ୍ଟ ଲେଖକ ମାନଙ୍କୁ ଆପଣ ଆମ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀମାନଙ୍କ ଗହଣରେ ଉପସ୍ଥିତ କରାଉଛନ୍ତି ଏବଂ ଆଜି ଯୋଉ ଆଲୋଚନା ଥିଲା ଦୁଇ ଜଣ ନାରୀ କବି କବୟିତ୍ରୀ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ତ ଶର୍ମା ସାର୍ ବହୁତ ବହୁତ ଗଭୀର ଭାବରେ ଅତି ଗଭୀର ଦିଗକୁ ଯାଇକି ସେ ଆଲୋଚନା କରିଛନ୍ତି ଟିକିନିକି ଯାହା ସୁନୀତି ମ୍ୟାଡମ୍ କହିଲେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ସେ ବ୍ୟାଖ୍ୟା କଲେ ଏବଂ ରବି ସାର୍ ଯେପରି କହୁଥିଲେ ଆଉ ଟିକେ କିଛି ଦେଲେ ଆଉ ଟିକେ ବଢିଆ କ୍ଲିଅର ହେଇପାରିଥାନ୍ତା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛି ସାର୍ଙ୍କୁ ଆଉ କିଛି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଦେଲେ ଆଉ ଥରେ କ୍ଲାସ ପାଇଁ କହିଲେ ବୋଧେ ଆଉ ଟିକେ କ୍ଲିଅର ହେଇପାରିବ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର୍ ଧନ୍ୟବାଦ ଡକ୍ଟର ଦୀପ ରାଧାକାନ୍ତ ବାବୁ ପ୍ରଫେସର ଜୟନ୍ତ କର ଶର୍ମା ଆସିଲେ ଛାୟାବାଦୀ ଯୁଗର ପାଞ୍ଚଟି କାବ୍ୟ ବୈଶିଷ୍ଟ ପିଲାଙ୍କୁ ଟିକେ କହିଦିଅ ପାଞ୍ଚଟି ବେଶୀ ନୁହେଁ ମୁଁ ଖାଲି ଟିକେ ପୃଷ୍ଠଭୂମି ଦେଇଦିଏ ଛାୟାବାଦ ର ଠିକ ପୂର୍ବରୁ ଦ୍ୱିବେଦୀ ଯୁଗ ଥିଲା ଆଚାର୍ଯ୍ୟ ମହାବୀର ପ୍ରସାଦ ଦ୍ୱିବେଦୀଙ୍କର ଯୁଗ ଯାହାକି ଇତିବୃତ୍ତାତ୍ମକ ଥିଲା ଉପଦେଶ ମୂଳକ ଥିଲା ଭାରି ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଥିଲା ଟିକେ ତାକୁ ତାର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ରୂପରେ ଛାୟାବାଦୀ ଯୁଗ ଆରମ୍ଭ ହେଇଛି ସେଇ 1918 ବା 1920 1936 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଛାୟାବାଦର ପ୍ରମୁଖ ପ୍ରବୃତ୍ତି ହେଲା ଇତିବୃତ୍ତାତ୍ମକତାର ବିରୋଧ ଉପଦେଶାତ୍ମକତାର ବିରୋଧ ଏବଂ ସ୍ୱଚ୍ଛନ୍ଦ ପ୍ରବୃତ୍ତି ଯାହାକୁ କୁହନ୍ତି ଫ୍ରିନେସ୍ ଏଇଟା ଗୋଟିଏ ବିଶେଷତା ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଶେଷତା ହେଲା ବୈୟକ୍ତିକତା ହେଉଛି ପର୍ସନାଲାଇଜ୍ଡ ଯାହାକୁ କୁହନ୍ତି ବ୍ୟକ୍ତିଗତ
भावधारा को व्यक्त करवा निज निज अंतस्वर को मुक्त भाव प्रकाश करवा बिल्कुल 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 आ गोटे हला जे प्रकृति रा जो रहस्यवादी बा आध्यात्मवादी चिंतन रही मान प्रकृति को जहाँ मु कहली प्रकृति जो सौंदर्य जो मनुष्यर आंतरिक सौंदर्य रही प्रकृति मध्यम व्यक्त करवा सौंदर्य जो विस्मय आश्चर्य रही करवा प्रकृति प्रकृतिर सौंदर्य जो करुणा रही व्यक्त करवा एवं प्रकृतिर नारी रूप तेणु प्रकृति गोटे बड़ा उपादान भाव में छायावादी काव्य देखा मिले भाव देखा गले अनेक गुड़ी प्रवृत्ति रही जार मुख्य जो विशेषता रही इतिवृत्तात्मकता विरोध आचरण करी वैयक्तिक स्वच्छतावादी विचार को व्यक्त करवा आ गोटे है विशेषता है छायावाद है व्यक्ति मन की छाया छायावाद को छायावाद है छायावाद अन्य किसी अर्थ नु व्यक्ति मन की छाया निज व्यक्ति जहाँ कहते वैयक्तिक विचार पर्सनालाइज निजर जो व्यक्ति मन ताकु व्यक्त करवा कारण यार पूर्ववर्ती युग जो थिला आहरी प्रसाद द्विवेदी नाम जो नियमित है द्विवेदी युग जो इत्यादि इतिवृत्त से लेफ्ट होती मो विद्यार्थी मान को छायावाद अर्थ आपण माने बुझी पारले छायावाद होची निज भितरे थिबा छाई निज हृदय भितरे थिबा छाई को प्रकाश करिबा होची छायावाद निज अनुचिंतन को मुक्त भाव रे प्रकाश करिबा आपण का को भलो पाउचंती भलो पाइबे का को घृणा करूचंती घृणा करिबे एवं ता को कविता रे प्रकाश करिबे व्यक्ति चिंतन रो मुक्त परिप्रकाश होची छायावादी कवितार प्रमुख वैशिष्ट्य मु आपण मान को आ गोटे खुशी खबर जणै देबा पई चाहू छी आसंता काली विशिष्ट लेखिका पद्मश्री प्रतिभा राय आसीबे ठीक 3:30 से तांकर मग्नमाटी उपन्यास संपर्क रे कहिबे तेणु मु आशा कर छी आपण माने काली मध्य प्रतिभा राय को सुनिबे एवं आज ये जो कार्यक्रम आपण माने जोग देथिले एवं सहयोग कले से ओडिशा राज्य मुक्त विश्वविद्यालय तरफ मु आपण मानकु धन्यवाद जणाउछि जयंत कर शर्मा मोर सान भाई प्राक्तन कुल सचिव तांकु मध्य मु कृतज्ञता अर्पण करुछि धन्यवाद दउछि प्रोफेसर रवींद्र कुमार दास प्रोफेसर प्रसन्न भाई लिंकटा आज दै देबे लिंकटा हां मु लिंक दै देबे आज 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 दै देबे हां डॉक्टर सुनीति देवता डॉक्टर घनश्याम दीप ए समस्त को मु धन्यवाद अर्पण छी एवं मोर अति प्रिय राधाकांत सुना एवं निशांत पुरोहित तांकर सहयोग सब बड़े स्मरणीय अति चमत्कार पोस्टर सब से माने तयारु छंती सहयोग कर छंती एवं तांकु मध्ये मु हृदय रो गभीर कृतज्ञता अर्पण कर छी मोर विद्यार्थी मानकर समस्त शुभकामना करी आजिर श्रेणी गृह को मु एठी शेष कर छी धन्यवाद ओ नमस्कार आपन को भी बहुत बहुत धन्यवाद सर धन्यवाद बहुत धन्यवाद काली आसीबे समस्ते काली प्रतिभा राय को सुनिबा आज्ञा सर धन्यवाद सर धन्यवाद धन्यवाद